Okay, well, I hope that everybody is here. I hope that all the students have joined and you can all hear me and see me. My name is Aishi and today I'll be taking your lecture. So first of all, good morning everybody. I hope that you're doing well and you're staying safe and healthy. In today's lecture, we will be studying a paper titled Language to Literature. So the title of your course is Language to Literature. I'll just quickly share a very quick I hope that you can see my screen. Before we start, I would like to discuss the syllabus a bit, and I would just quickly share a PDF of the syllabus of your course that I have. I hope that you can see the syllabus. If you can see the syllabus, just type yes in the chat box. There's a PDF. I'll enlarge it. I hope you can see the PDF. So this is the PDF of your syllabus. The title of your course is English Language to Literature, and it has around 4 to 5 units. Unit number 1 is reading comprehension, where we would be studying articles from newspapers to understand how reading comprehension is done and to understand how we can read and learn language through reading articles. The second unit is understanding drama, where we would be taking a play and analyzing it. The third unit is understanding poetry, where there are 4 poems in your syllabus. There are a few technical terms related to poetry. We'll be covering that. And you have 4 poems in your syllabus. So today we'll try to cover as much as we can of those 4 poems. And the fourth unit is understanding fiction, where we would be reading short stories. And the fifth section is writing. So this is a very brief view of your syllabus. There are 5 units. So if we talk about today's lecture, so today we will be covering the third unit, that is understanding poetry, right? I'll also share with you a brief outline how we would go about this lecture. Hum kya kya padhenge is lecture mein aaj aur hum kya kya cheeze cover karenge, what would be the outline of the lecture. I'll just share it with you. Okay, all right. I hope that you can see the slide. First of all, before we jump to the poems, before we analyze the poems, and before we jump to the suggested reading, first of all, let's understand that why are we doing this paper? Why are we doing this course? Why are we trying to understand language to literature? How can we do it? Or why is it important to understand language to literature? हमने अगर language नहीं पढ़ना है, अगर हमें language की समझ लेनी है, तो फिर हम grammar की किताबें क्यों नहीं पढ़ सकते? हम व्याकरण क्यों नहीं पढ़ सकते? या फिर हम dictionary क्यों नहीं पढ़ सकते? Why should we read literature? Why should we read poems or short stories? तो सबसे पहले तो क्योंकि इस पेपर में 2 कीवर्ड्स हैं, that is language and literature. ये समझते हैं कि literature क्या होता है. तो अगर आप किसी भी written word को किसी भी form में या format में डाल देते हैं, उसके through आप कोई message देते हैं, उसमें कुछ themes होती हैं, उसका एक structure होता है, उसके कुछ rules होते हैं, तो वो literature बन जाता है, right? And literature पढ़ना क्यों important है? Language समझने के लिए, language को literature के through समझना क्यों important है? उस पर थोड़ा सा discuss करते हैं. तो सबसे पहले तो अगर आप लैंग्वेज को डाइसेक्ट करें या लैंग्वेज स्किल्स को डाइसेक्ट करें, तो लैंग्वेज के 4 एस्पेक्ट होते हैं, उसी में पूरी लैंग्वेज समा जाती है, और उन्हीं 4 एस्पेक्ट्स के थ्रू हम लैंग्वेज को समझते हैं. सो द 4 एस्पेक्ट्स ऑफ लैंग्वेज आर रीडिंग, स्पीकिंग, राइटिंग एंड लिसनिंग. पढ़ना, बोलना, लिखना और सुनना, राइट?
तो जब आप लिटरेचर के थ्रू लैंग्वेज को समझते हैं, जब आप लिटरेचर पढ़ते हैं, तो आप किन तरीकों से लैंग्वेज को बेहतरीन समझ पाते हैं? सी, जब आप किसी भी पीस ऑफ लिटरेचर को रीड करते हैं, चाहे वो शॉर्ट स्टोरी है, चाहे वो प्ले है, चाहे वो पोएम है, जब आप किसी भी, चाहे वो आर्टिकल है, जब आप किसी भी चीज़ को रीड करते हैं, तो रीडिंग से आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स इम्प्रूव होते हैं. आप किसी चीज़ को पढ़ते हैं, आप समझते हैं, डिकोड करते हैं कि ऑथर क्या कहना चाहता है, कि या उसमें क्या लिखा है. हर राइटअप में, हर पीस ऑफ लिटरेचर में कोई ना कोई मैसेज होता है. तो आप उस चीज़ को रीड करते हैं, आप उस चीज़ को कॉम्प्रिहेंड करते हैं, और फिर उसमें उसके बेसिस पे अपने ओपिनियंस या व्यूज़ बनाते हैं, राइट. सो लिटरेचर को पढ़ने से क्या होता है, लिटरेचर को रीड करने से हम लैंग्वेज को कैसे समझते हैं? लिटरेचर को रीड करने से आपकी कॉम्प्रिहेंशन स्किल्स इंप्रूव होते हैं, आपकी एनालिटिकल पावर इंप्रूव होती है. आप एनालाइज करते हैं कि ऑथर ने क्या लिखा है, तो क्योंकि लिटरेचर में सीधी सीधी बातें हर बार नहीं लिखी जाती. जो पोएट्री होती है जैसे, उसमें डायरेक्ट मैसेजेस नहीं होते, उसमें हिडन मीनिंग्स होते हैं, हिडन मैसेजेस होते हैं. जो ड्रामा होता है उसमें वर्ड्स के साथ खेला जाता है, बड़े बड़े ऑथर्स वर्ड्स के साथ खेलते हैं. सो जब आप उन हिडन मैसेजेस को डिकोड करना सीख जाते हैं, तो आपकी एनालिटिकल पावर जो है वो अच्छी हो जाती है. देन अपार्ट फ्रॉम क्रिटिकल स्किल्स लाइक enhancing your comprehension skills, या फिर your analytical power, या फिर enhancing your critical thinking. Critical thinking is basically जब आप किसी चीज़ को पढ़ के उसके बारे में सोचने लगते हैं, या फिर जब किसी चीज़ को पढ़ के anything that makes you think, you know, increases your critical power. Also while reading, you understand the rules of grammar. ग्रामर किताबों में पढ़ लेना इज़ वेरी ड्राई एंड बोरिंग, पर जब आप उसको अप्लाई करते हैं, वही ग्रामेटिकल रूल्स के साथ जब आप सेंटेंसेस बनाते हैं, जब आप सेंटेंसेस पढ़ते हैं, दैट इज़ हाउ यू इन्हांस योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ ग्रामर, दैट इज़ हाउ यू एक्सपैंड योर वोकैबुलरी. जब आप लिटरेचर पढ़ते हैं, तो आपको नए नए वर्ड्स सीखने को मिलते हैं, एंड दैट इज़ हाउ यू इन्हांस योर कॉम्प्रिहेंशन, राइट. सो लिटरेचर के थ्रू लैंग्वेज का एक आस्पेक्ट यानी कि रीडिंग, इसको आप ऐसे इन्हांस करते हैं. देन द सेकेंड आस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज इज स्पीकिंग, उसको आप लिटरेचर के थ्रू कैसे इन्हांस करते हैं? तो जब आप किसी पोएम को रिसाइट करते हैं, तो आप वेरी इम्पॉर्टेंट आस्पेक्ट्स ऑफ लैंग्वेज, ऑफ स्पोकन लैंग्वेज, लाइक डिक्शन, रिदम, टोन, ये सारी चीज़ें सीखते हैं. वर्ड्स को कैसे प्रोनाउंस करते हैं, आप प्रोनाउंसिएशन सीखते हैं. आप जितना अच्छी तरीके से किसी भी पीस ऑफ लिटरेचर को बोल पाते हैं, उतनी ही अच्छी आपकी फ्लुएंसी हो जाती है, राइट. तो स्पीकिंग वाला आस्पेक्ट जो है लैंग्वेज का, उसको आप लिटरेचर के थ्रू कैसे इम्प्रूव करते हैं? यू इम्प्रूव योर प्रोनाउंसिएशन एंड यू इम्प्रूव योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द वर्बल, ऑफ द lyrical qualities of language, and you increase your fluency, right. Now let's come to the third aspect of literature, that is writing. So jab aap likhte hain, jab aap likhna start karte hain, to aapko zyada clarity aati hai. Aapne aisa suna hoga, jab bhi aap bahut zyada messed up feel kar rahe hote hain apne head mein, aur fir jab aap bahut confused hote hain kisi cheez ko lekar, to aksar log bolte hain ki usko likhe, right. Why? Because likhne se clarity aati hai. आप अपने थॉट्स को बेहतर जान पाते हैं और थॉट्स को बेहतर फॉर्म कर पाते हैं. सो व्हेन यू राइट, विच इज अगेन एन एस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज एंड लिटरेचर, बिकॉज लिटरेचर इज ऑल्सो रिटन, तो आपको क्लैरिटी होती है. आप अपनी बात को कैसे एक्सप्रेस करना है रिटन फॉर्म में, वो सीख जाते हैं, और आपको थॉट्स को एक्सप्रेस करना आ जाता है, राइट. एंड द फोर्थ एस्पेक्ट ऑफ लैंग्वेज इज लिसनिंग. तो जब आप किसी भी पोएम को सुनते हैं, या किसी शॉर्ट स्टोरी के रिसाइटल को सुनते हैं, लिटरेचर को उसके ओरल फॉर्म में सुनते हैं, तो यू एनहांस योर पावर ऑफ लिसनिंग, यू एनहांस योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ वर्ड्स, एंड यू एनहांस योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ लैंग्वेज, राइट. सो दैट इज़ वाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू लर्न लैंग्वेज थ्रू लिटरेचर, सो दैट यू कैन हैव फन वाइल लर्निंग, सो दैट you can grasp the different aspects of language, so that you can grasp the different
aspects of the nature and the structure of language, like comprehension, vocabulary, grammar, pronunciation, fluency, बहुत सारे aspects होते हैं language के, और वो आपको बहुत बेहतरीन तरीके से literature की study करके समझ में आ सकते हैं या सीखने को मिल सकते हैं. So that is why it is important to learn language through literature. Now, तो हमने एक हल्का सा ओवरव्यू देख लिया कि आपका सिलेबस जो है उसका डिविजन और उसका स्ट्रक्चर किस तरीके का है. देन हमने ये जाना कि हम लिटरेचर क्यों पढ़ रहे हैं, लैंग्वेज को समझने के लिए, और इन जनरल लैंग्वेज को समझने के लिए लिटरेचर पढ़ना क्यों इम्पोर्टेंट है. नाउ लेट्स ब्रीफली लुक एट व्हाट यू कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम दिस कोर्स. सो एज आई सेड दैट सी लैंग्वेज इज वेरी इंपॉर्टेंट इन टुडेज वर्ल्ड, स्पेशली द इंग्लिश लैंग्वेज. अगर लैंग्वेज नहीं होती तो आप एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते, और अगर आप एक दूसरे से कम्युनिकेट नहीं कर पाते तो फिर आप अपने थॉट्स या ओपिनियंस शेयर नहीं कर पाते या फिर इंफॉर्मेशन स्प्रेड नहीं कर पाते. तो लैंग्वेज इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड अंडरस्टैंडिंग लैंग्वेज हेंस इज ऑल्सो इक्वली इम्पोर्टेंट. सो वॉट यू कैन एक्सपेक्ट फ्रॉम दिस कोर्स इज वी स्टडी डिफरेंट पीसेज ऑफ लिटरेचर, शॉर्ट स्टोरीज, पोएट्री, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आर्टिकल्स. एंड हम इतनी सारी वेरिड चीज़ें क्यों पढ़ रहे हैं, बिकॉज हर एक फॉर्म ऑफ लिटरेचर उसकी कुछ अलग खासियत होती है, वो लैंग्वेज को अलग तरीके से यूज़ करता है. जैसे ड्रामा में लैंग्वेज का जो ड्रामेटिक या डायलॉगिक फॉर्म है वो हाईलाइट होता है, राइट. पोएट्री में लैंग्वेज का जो ब्रीफ फॉर्म है, जो कंसाइज फॉर्म है, वो रिफ्लेक्ट होता है. प्रोज में यानी कि आर्टिकल्स में लैंग्वेज का जो एक्सपेंडेड फॉर्म है वो हाईलाइट होता है. तो हर फॉर्म ऑफ लिटरेचर लैंग्वेज के डिफरेंट डिफरेंट आस्पेक्ट्स को हाईलाइट करता है. दैट इज वाई वी रीड डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ लिटरेचर टू अंडरस्टैंड ओवर द आस्पेक्ट्स ऑफ लैंग्वेज, राइट. ऑलराइट, सो एज आई मेंशन कि आज के लेक्चर में हम पोएट्री कवर करेंगे. वी ट्राई टू अंडरस्टैंड लैंग्वेज फॉर पोएट्री. आपको उसमें चार पोएम्स हैं फ्रॉम डिफरेंट डिफरेंट राइटर्स. सो वी विल Anyways, so I'm really sorry for the glitch, there was a technical glitch. As I was saying that we just covered that why it's important to understand language and literature. Now, in today's lecture, we will be covering the unit of poetry. इससे पहले कि हम poems cover करें, poems पे jump करें, let us first understand some technical terms related to poetry. The first term that you have to understand poetry better is modifier. Now, modifier क्या होता है? Modifier basically, अगर simple शब्दों में समझा जाए तो modifier वो या तो word या तो phrase या तो clause होता है जो दूसरे words को एक sentence में modify करता है. नाउ मॉडिफायर जो है वो एडजेक्टिव भी हो सकता है, एडवर्ब भी हो सकता है. एडजेक्टिव वो होता है जो नाउन की क्वालिटी बताता है, एडवर्ब वो होता है जो वर्ब की क्वालिटी बताता है, राइट. सो मॉडिफायर जैसे इसके एग्जाम्पल्स देखते हैं इसको समझने के लिए. जैसे एक सेंटेंस है, एलेक्स बॉट अ चॉकलेट केक यस्टरडे, राइट. सो अगर इसमें से चॉकलेट हटा दिया जाए तो एलेक्स बॉट अ केक, ये भी अपने आप में पूरा सेंटेंस, लेकिन वो किस तरीके का केक लेकर आया, चॉकलेट केक लेकर आया. सो चॉकलेट यहाँ पे एक मॉडिफायर है. तो एलेक्स बॉट अ चॉकलेट केक, दैट इज चॉकलेट इज अ मॉडिफायर हियर. नाउ मॉडिफायर वो वर्ड्स होते हैं जो एडजेक्टिव्स जो नाउन्स को या वर्ब्स को मॉडिफाई करते हैं, ये तो हमने समझ लिया. लेकिन पोएट्री में मॉडिफायर का क्या काम है, पोएट्री में मॉडिफायर क्यों यूज होता है? सी, एक पोएट्री में मॉडिफायर किसी भी चीज़ की क्वालिटी को डिस्क्राइब करने के लिए यूज होता है. बिकॉज आप चीज़ों को डिस्क्राइब करते हैं, वो कैसी हैं, उनका नेचर कैसा है या वो किस प्रकार की है, उसको डिस्क्राइब करते हैं पोएट्री में. सो पोएट्री में मॉडिफायर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट टू डिस्क्राइब द क्वालिटी ऑफ थिंग या फिर टू ऐड टू द क्वालिटी ऑफ थिंग, राइट. सो देयर इज अनदर एग्जांपल,
At the end, the brown dog was barking at me aggressively. Now ये जो sentence है, the brown dog was barking at me aggressively. इसमें से अगर आप brown हटा दें और इसमें से aggressively हटा दें तो sentence हो जाएगा the dog was barking at me. ये sentence भी ठीक है, लेकिन ये जो sentence है the dog was barking at me, इसमें हमें कोई quality नहीं पता लग रही है. अगर आपको इसमें quality describe करनी है या फिर वो dog कैसा था या वो कैसे bark कर रहा था आपको वो describe करना है, तो you have to add modifiers, adjectives and adverbs. So the brown dog में brown is an adjective, it's a modifier here. And barking at me aggressively, किस तरीके से बात कर रहा है, aggressively, that's an adverb, that's again a modifier here, right? So let us quickly revise the modifiers. क्या होते हैं modifiers? basically वो शब्द होते हैं या phrases होते हैं जो sentence में शब्दों को modify करते हैं. क्यों modify करते हैं और कैसे modify करते हैं, वो basically quality बताते हैं. poetry में modifiers क्यों important होते हैं, क्योंकि आपको poetry में चीज़ों की quality को describe करना होता है, उसमें modifiers काम आते हैं, right? So the first term is modifier. Now synonyms क्या होते हैं, I'm pretty sure कि आप सबने स्कूल में synonyms पढ़े होंगे. synonyms basically वो शब्द होते हैं जिनका similar meaning होता है. अगर दो शब्द उनका meaning similar है, दो शब्द या phrase उनका meaning similar है, तो that means they are synonyms. यानी कि for instance happy and glad, they both are synonyms. cold and freezing, they both are synonyms. study and read, they both are synonyms, right? So basically what are synonyms? जिन शब्दों का meaning same होता है उनको synonyms बोलते हैं. Examples are happy and glad या फिर study and read. Now antonyms. Antonyms क्या होते हैं? Antonyms वो शब्द होते हैं जिनका meaning आपस में opposite होता है. जैसे for instance सर्दी गर्मी, तो सर्दी गर्मी में एक सर्दी गर्मी एक दूसरे के एंटोनिम्स हैं. क्यों? क्योंकि उनका मीनिंग ऑपोजिट है, वो मीनिंग में ऑपोजिट है. सो एंटोनिम्स आर दोज वर्ड्स जिनका मीनिंग ऑपोजिट होता है. सम एग्जांपल्स आर हॉट एंड कोल्ड, या फिर अग्री डिसअग्री, अपीयर डिसअपीयर, बिहेव मिसबिहेव, या इंटरप्रेट मिसइंटरप्रेट, राइट? ओके, दीज आर एंटोनिम्स. नाउ लेट अस कम टू होमोफोन्स. होमोफोन्स क्या होते हैं? होमोफोन्स वो शब्द होते हैं जो कि सेम साउंडिंग होते हैं, यानी कि उनका जो प्रोनंसिएशन है या उनमें जो साउंड्स होती हैं वो सेम होती हैं. तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, लाइक डब्ल्यू ओ एन वन एंड ओ एन ई वन. ओ एन ई वन मतलब एक, डब्ल्यू ओ एन वन मतलब जीतना. सो उनकी स्पेलिंग्स अलग हैं, उनकी मीनिंग अलग है, लेकिन उनका जो साउंड है वो सेम है. अगर आप यहाँ पे देखें तो आवर यानी घंटा, आवर मतलब हमारा. तो इनका स्पेलिंग अलग है, इनकी मीनिंग अलग है, बट इनका साउंड सिमिलर है. सिमिलरली डाई एंड डाई, डाई मतलब मरना, डी वाई ई डाई मतलब रंगना, किसी चीज़ कलर करना. फ्लार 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 मतलब आटा, फ्लार मतलब फूल. तो उन दोनों के मीनिंग एंड स्पेलिंग अलग है, बट इनका साउंड सेम है. सो दीज आर होमोफोन्स. ओके, नाउ सिमिली एंड मेटाफर आर प्रोबेबली द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिवाइसेस इन पोएट्री. एक एक करके समझेंगे कि सिमिली और मेटाफर क्या होते हैं. सो सिमिली और मेटाफर दोनों पोएटिक डिवाइसेस चीज़ों को कंपेयर करने के लिए यूज होते हैं. तो पोएट्री में बहुत सारे कंपेरिजन होते हैं. अगर आपको हिंदी फिल्मों के लिरिक्स, जो पुरानी स्पेशली अच्छी अच्छी लिरिक्स होती थी उनकी अगर आपको शब्द याद हैं, लिरिक्स याद हैं, तो देर यूज टू बी लाइन्स लाइक चांद सा रोशन चेहरा, राइट? सो दैट इज़ नॉट लिटरली और प्रैक्टिकली पॉसिबल दैट योर प्योर फेस कैन ग्लो एज मच एज द मून, बट जस्ट टू मेक अ कंपेरिजन, जस्ट टू डिस्क्राइब अ क्वालिटी, द डिवाइस ऑफ कंपेरिजन एंड यूज. एंड वहाँ पे सिमिली एंड मेटाफर काम आते हैं. तो बेसिकली सिमिली क्या होती है? सिमिली इज अ फिगर ऑफ स्पीच जो दो चीज़ों को कंपेयर करती है. सिमिली में यूजली एज या लाइक शब्द का इस्तेमाल होता है. मैंने लिखा भी है सिमिली यूजेस द वर्ड्स लाइक और एज टू ड्रॉ अ कंपेरिजन. तो एज लाइट एज अ फेदर, एज
fast as a rat, as smelly as a sock. So या फिर लाइक मदर लाइक डॉटर. सो जब कंपेरिजन होता है दो ऑब्जेक्ट या दो चीज़ों के बीच में और उसमें लाइक या एड वर्ड्स का यूज होता है तो वो सिमिली होती है. राइट, नाउ लेट अस सी कि मेटाफर क्या होता है. मेटाफर भी चीज़ों को कंपेयर करने के लिए होता है. उसकी जो लैंग्वेज होती है वो फिगरेटिव होती है. फिगरेटिव लैंग्वेज मतलब कि उसका लिटरल मीनिंग आप उसको लिटरली नहीं ले सकते. राइट, इसमें यूजली एग्जैजरेशन होता है. जैसे यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, शी इज एन एंजल, वो एक फरिश्ता है. तो फरिश्ते अब रियल लाइफ में तो नहीं होते हैं, बट देन किसी को फरिश्ता बोलना मतलब वो फरिश्ते जैसा है. तो बेसिकली आप उसको कंपेयर कर रहे हैं, आप एक मेटाफोरिकल फॉर्म में उसको कंपेयर कर रहे हैं. तो दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ मेटाफोर. जैसे फॉर इंस्टेंस माई हैंड्स आर आइस, मतलब मेरे हाथ बहुत ठंडे हैं. योर हैंड्स कांट सी आइस, उसका लिटरल मीनिंग नहीं है, बट देन योर हैंड्स आर लाइक आइस. यहाँ पे आइस और हैंड के बीच में कंपेरिजन हुआ है मेटाफर का यूज कर. राइट, तो सिमिली और मेटाफर क्या होता है. सिमिली एंड मेटाफर दोनों फिगर्स ऑफ स्पीच होते हैं जो कंपेरिजन के पर्पस के लिए यूज होते हैं. सिमिली और मेटाफर में डिफरेंस क्या होता है. सिमिली में एज और लाइक यूज किया जाता है. मेटाफर में एक क्वालिटी दूसरी एक क्वालिटी एक ऑब्जेक्ट को सुपरसीड कर लेती है. सो दैट इज सिमिली एंड मेटाफर. नाउ पोएट्री में सिमिली एंड मेटाफर का क्यों यूज होता है. पोएट्री में सिमिली एंड मेटाफर का यूज होता है किसी भी ऑब्जेक्ट की क्वालिटी को हाईलाइट करने के लिए. जैसे फॉर इंस्टेंस बचपन में हमने सबको हमने नर्सरी राइम पढ़ी है, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, हाउ आई वंडर व्हाट यू आर. सो ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, हाउ आई वंडर व्हाट यू आर, वर्ल्ड्स अबव द वर्ल्ड सो हाई, लाइक अ डायमंड इन द स्काई, लाइक अ डायमंड. तो स्टार को यहाँ पे सिमिली का यूज करके डायमंड से कंपेयर किया है. तो सिमिली लाइक यहाँ पे सिमिली क्यों यूज हुई है, या फिर स्टार को डायमंड से ही क्यों कंपेयर किया है. बिकॉज जो पोएट है उसको ये क्वालिटी हाईलाइट करनी है कि एक स्टार डायमंड की जितना चमकता है, तो उसको उसकी जो चमकने वाली क्वालिटी है वो हाईलाइट करनी है. दैट्स व्हाई क्वालिटी को बेहतरीन तरीके से डिस्क्राइब करने के लिए या फिर एक क्वालिटी को हाईलाइट करने के लिए पोएट्री में यूजली सिमिली और मेटाफर का यूज होता है. राइट, ओके, ऑलराइट. तो ये हो गया कुछ टेक्निकल टर्म्स जो यूजली यूज होते हैं पोएट्री में, और उनको समझना इम्पोर्टेंट था अगर आपको आपके कोर्स में पोएम्स हैं वो समझना. So now we will go directly to poem. आपके कोर्स में चार poems हैं, तो उन चारों poems को एक एक करके analyze करेंगे. So what we are going to do is that I am going to share with you poem का text, and then I am going to share with you उसका एक written analysis. पहले हम poem पढ़ेंगे and उसके बाद फिर हम poem के meaning को समझेंगे. ओके, तो by a female writer Maya Angelou. So सबसे पहले हम poem पढ़ेंगे एक एक लाइन से, लाइन बाय लाइन, एंड उसके बाद फिर हम ऑथर के बारे में थोड़ा समझेंगे, एंड देन ऑथर पोएम में क्या कहना चाह रहा है वो एनालाइज करेंगे. राइट, कहना चाह रही है वो एनालाइज करेंगे. सो तो पोएम बोल रही, अ फ्री बर्ड लीप्स ऑन द बैक ऑफ द विंड and floats downstream till the current ends and dips his wing in the orange sun rays and dares to play in the sky. So
आपको क्या लगता है कि ये जो फर्स्ट पैराग्राफ है इसमें क्या मिला है, इसमें आपको क्या इमेज दिख रही है? जो ऑथर है वो बात कर रही है एक फ्री बर्ड की जो कि आसमान में उड़ रहा है, और आसमान में वो इतना ऊंचा उड़ रहा है कि ऐसा लग रहा है कि वो सन के पास पहुंच गए हैं। दैट इज द इमेजरी। सी व्हेनेवर यू आर रीडिंग पोएट्री ऑलवेज रिमेंबर दैट देयर आर सर्टेन थिंग्स व्हिच मेक पोएट्री डिफरेंट फ्रॉम एनी अदर फॉर्म ऑफ लिटरेचर। फर्स्ट इज द इमेजरी। जब भी आप कोई पोएम पढ़ते हैं तो कोई भी अच्छी पोएम की ये क्वालिटी होती है कि आपके सामने एक इमेज आ जानी चाहिए कि वो पोएम में पोएट क्या डिस्क्राइब कर रहा है। सो इफ यू इमेजिन, यू कैन इमेजिन, अगर आप पहले पैराग्राफ को पढ़े, यू कैन इमेजिन अ बर्ड फ्लाइंग वाइड इन द फ्री स्काई। सो द फर्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग अबाउट पोएट्री इज इट्स इमेजरी, कि वो कितनी अच्छी इमेजरी, कितनी क्लियर इमेजरी क्रिएट कर रहा है। और वो जो इमेज होती है, वो जो शब्द होते हैं, उसी उसी में हिडन मीनिंग होता है। दैट इज वाई यू नीड टू लाइक कॉम्प्रीहेंड, लाइक देर आर डिफरेंट लेयर्स टू अ पोएम। द फर्स्ट लेयर इज द इमेजरी जो पढ़ते ही आपको के सामने आती है। द सेकेंड लेयर इज द मीनिंग। द थर्ड लेयर इज द बैकग्राउंड, कि ऑथर का क्या बैकग्राउंड है। ऑथर ने अगर ये पोएम लिखी तो वो किस टाइम पे लिखी, वो क्यों लिखी। एवरी लिटरेचर, एवरी पीस ऑफ लिटरेचर इज अ प्रोडक्ट ऑफ इट्स टाइम्स। जैसे हो सकता है कि अभी हम लॉकडाउन में हैं, हो सकता है कि लॉकडाउन से जैसे ही हम निकले तो आपको बाजार में ऐसे पोएम्स और ऐसी नॉवेल्स पढ़ने को मिले जिसमें लॉकडाउन के बारे में कुछ लिखा है। या फिर अगर आप सोशल मीडिया पे पोइट्री के पेजेस फॉलो करते हैं तो बहुत सारे लोग लॉकडाउन के बारे में पोएम्स लिख रहे हैं, राइट। सो व्हेनेवर समबडी फील्स समथिंग, व्हेनेवर ही इज गोइंग थ्रू समथिंग, पीपल राइट अबाउट। एंड इस पोएम का भी बैकग्राउंड है जो हम देखेंगे थोड़ा बाद में। नाउ द सेकेंड पैराग्राफ इज बट अ बर्ड दैट स्टॉक्स डाउन हिज नैरो केज कैन सेल्डम सी थ्रू हिज बार्स ऑफ रेज। हिज विंग्स आर क्लिप्ड एंड हिज फीट आर टाइट, सो ही ओपन्स हिज थ्रोट टू सिंग। तो ये जो पैराग्राफ है इसमें क्या इमेज आपको दिखाई दे रही है? इसमें एक बर्ड है जो एक पिंजरे के अंदर है, और इसमें एक लाइन है हिज बार्स ऑफ रेज, यानी कि रेज मतलब गुस्सा, यानी कि वो गुस्से में है। हिज विंग्स आर क्लिप्ड, यानी कि क्लिप्ड मतलब बंधा हुआ। उसके पंख बंधे हुए हैं, फीट आर टाइट, उसके फीट बंधे हुए हैं, और वो गला खोल के गाना गा रहे हैं, राइट। सो जो फर्स्ट इमेज थी वो आसमान में आजाद चिड़िया की थी। जो सेकेंड इमेज है वो पिंजरे में बंद चिड़िया की है जो गुस्से में है और जो ट्रैप्ड है। सो द सेकेंड इमेज इज ऑफ ट्रैपमेंट। द केज बर्ड सिंग्स विद अ फियरफुल ट्रिल ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्ग्स फॉर स्टिल एंड हिज टाइम इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल फॉर द केज बर्ड सिंग्स ऑफ फ्रीडम। सो अगेन थर्ड पैराग्राफ में जो केज बर्ड है, केज बर्ड है उसी की इमेज है, और वो केज बर्ड क्या कर रही है उसको डिस्क्राइब किया गया है। वो केज बर्ड जो है वो गाना गा रही है। द फ्री बर्ड थिंक्स ऑफ अनदर विंग एंड द ट्रेड विंग्स सॉक टू द स्पाइन ट्रीज एंड फैट वर्म्स वेटिंग ऑन अ डॉन ब्राइट लॉन एंड ही नेम्स द स्काई हिज ओन बट द केज बर्ड स्टैंड्स और द ग्रेव। सो ये जो अगेन पैराग्राफ है इसमें अगेन जो इमेजरी है द फ्री बर्ड थिंग्स ऑफ अनदर बींग्स, तो ये उस आजाद पंछी की है जो हमने फर्स्ट पैराग्राफ में जिससे हम मिले थे। एंड जो फ्री बर्ड है वो किस बारे में सोच रहा है, उसके दिमाग में क्या चल रहा है, या फिर उसका दिन कैसा है, उस बारे में लिखा है, राइट। तो अगर आप अभी तक चार पैराग्राफ में ये इस पोएम का पैटर्न नोटिस कर पाए हैं, तो पहले पहले पैराग्राफ में आजाद पंछी की बात हुई, सेकेंड पैराग्राफ में पिंजरे वाले पंछी की, थर्ड पैराग्राफ में अगेन पिंजरे वाले पंछी की, और फोर्थ पैराग्राफ में आजाद पंछी की। सो द पोएट इज ऑल्टरनेटिंग बिटवीन टू बर्ड्स। तो अगर थोड़ा थोड़ा आप गेस कर पा रहे हैं कि थीम इस पोएम की इमेज क्या है या थीम क्या है, सो देर इज अ कंपेरिजन बिटवीन टू वर्ड्स, टू बर्ड्स, वन बर्ड इज फ्री एंड वन बर्ड इज ट्रैप्ड इन अ केज। इन दोनों के बीच में कंपेरिजन है, और इन दोनों का प्लाइट, इन दो
मनुस्मृति के बीच में पोएट जो है वो ऑल्टरनेट कर रहा है. नेक्स्ट पैराग्राफ. बट अ केज्ड बर्ड स्टैंड्स ऑन द ग्रे ऑफ ड्रीम्स, हिज शैडो शाउट्स ऑन अ नाइटमेयर स्क्रीन, हिज विंग्स आर क्लिप्ड एंड हिज फीट आर टाइट. इस पैराग्राफ में अगेन वो जो केज्ड बर्ड है उसका इमेजरी है और वो केज्ड बर्ड कैसे अपनी लाइफ जी रहा है उसका डिस्क्रिप्शन है. द केज्ड बर्ड सिंग्स विद फियरफुल थ्रिल ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्ग फॉर स्टिल एंड हिज ट्यून इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल फॉर केज्ड बर्ड थिंग्स ऑफ फ्रीडम. एंड इसमें अगेन लास्ट पैराग्राफ में केज्ड बर्ड का डिस्क्रिप्शन राइट. So I just wanted to read the poem once so that you are aware of the lines, so that you can yourself understand the poem exactly kya chal raha hai. Now we'll analyze the poem. We'll try to understand ki ye jo we'll try to understand ki ye jo poem hai isme exactly poet kya kar rahe hain. If you can read whatever is written a bit, I'll just quickly explain कि इस poem में exactly क्या हो रहा है. तो basically इस poem में दो चिड़ियों के बीच में comparison है और उनके जो experience है वो बिल्कुल opposite है. एक चिड़िया free है, उसको पता है कि freedom क्या होता है और वो अपनी freedom में बहुत खुश है, और एक चिड़िया है जो कि पिंजरे में बंद है और उसको पता ही नहीं है कि फ्रीडम क्या होता है और वो बहुत पिंजरे में अपने दुखी है. जो फ्री बर्ड है उसको आज़ादी है, वो जैसा जीना चाहे वैसे जी सकती है. जो केज बर्ड है उसको आज़ादी नहीं है, वो कैप्टिविटी में सफ़र करेगी राइट. नाउ जो आज़ाद चिड़िया है वो नहीं गा रही है इसमें, जो केज बर्ड है शी इज सिंगिंग. एंड तो केज बर्ड क्यों गा रही है? वाई इज द केज बर्ड सिंगिंग? See, we always associate music and not always, but a lot of times we associate music and singing with happiness. But आपको क्या लगता है कि इंसान जब खुश होता है तभी वो गाना गाता है? I don't think so. जब आप दुखी होते हैं तब आप गाना गाते हैं. जब आप सफर कर रहे होते हैं और आपको अपने आप को खुश रखना होता है या फिर you have to cheer yourself up, तब आप गाना गाते हैं right? So singing is just a song, or singing is just not always about happiness. A person who suffers, a person who is suffering, a person who does not like his life, he sings as a coping mechanism. So वो जो पिंजरे वाली चिड़िया है, वो जो गाना गा रही है फ्रीडम का, वो अपनी circumstances से कोप करने के लिए गाना गा रही है और अपनी अपने आप अपने pain को अपनी सफरिंग को एक्सप्रेस करने के लिए, अपनी लॉन्गिंग फॉर फ्रीडम को एक्सप्रेस करने के लिए गाना गा रही है राइट. बिकॉज अदरवाइज हाउ विल अदर पीपल नो दैट शी लॉन्ग्स फॉर फ्रीडम. सो दिस इज द इमेजरी दैट द पोएट इज यूजिंग. एंड इस इमेजरी के थ्रू ये जो दो चिड़िया हैं, एक पिंजरे में और एक आज़ाद, इन दोनों के कंपेरिजन के थ्रू माया एंजेलो एक ऑपरेशन का पोर्ट्रेट क्रिएट कर रही है जिसमें उन्होंने दिखाया है कि फ्रीडम के साथ कितना प्रिविलेज आता है, कितना एंटाइटलमेंट आता है, और जो जिनके पास फ्रीडम नहीं होता, जैसे वो ज़िंदगी जीना चाहते हैं या जैसे वो जीना चाहते हैं वैसे जीने का, वो कितना ज़्यादा सफ़र करते हैं और उनके क्या कोपिंग मैकेनिज्म्स होते हैं राइट. सो ये तो हो गया पोएम का ऊपरी मीनिंग. नाउ माया एंजेलो ने ये पोएम क्यों लिखी या फिर इस पोएम के थ्रू वो क्या मैसेज देना चाह रही है? जैसे कि मैंने पहले भी मेंशन किया था दैट जो भी लिटरेचर होती है, जो भी ग्रेट लिटरेचर होती है, उसमें कोई ना कोई मैसेज होता है. इट इज़ अ रिफ्लेक्शन ऑफ इट्स ओन टाइम्स. सो ये जानने के लिए थोड़ा जो ऑथर है माया एंजेलो उनके बारे में पढ़ते हैं. तो माया एंजेलो कौन थी? माया एंजेलो वॉज अ फीमेल पोएट एंड शी वॉज एन अफ्रीकन अमेरिकन. शी वॉज एन अफ्रीकन अमेरिकन पोएट. एंड इफ यू आर अवेयर ऑफ द बैकग्राउंड ऑफ अफ्रीकन अमेरिकन, सी अफ्रीकन वर नॉट ऑलवेज फ्री पीपल. दे हैड सफर्ड सेंचुरीज एंड सेंचुरीज ऑफ स्लेवरी. एक टाइम ऐसा था जहाँ पे अफ्रीकन को स्लेव्स बना दिया गया था और उनके पास
बिल्कुल फ्रीडम नहीं था, अमेरिकन्स जैसा चाहते थे या वाइट लोग जैसा चाहते थे वो वही करते थे, दे वर स्लेव्स। उनके पास अपनी ज़िंदगी वो जैसे जीना चाहते थे वैसे जीने का अधिकार नहीं था, उनके पास राइट्स नहीं थे, उनके पास फ्रीडम नहीं था, राइट। तो जो अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटी है जिसके पास उतना फ्रीडम नहीं है, जिसके पास अपनी ज़िंदगी को जैसे जीना चाहते हैं वैसे जीने का हक नहीं है, वैसे जीने का फ्रीडम नहीं है, उनके पास पॉलिटिकल या लीगल राइट्स उतने नहीं है, उनको ओप्रेस किया गया है, उनकी आइडेंटिटी को ओप्रेस किया गया है। सो वो जो ऑपरेशन का पेन है और ओप्रेस होके कैसा लगता है या केज्ड होके कैसा लगता है, इस पोएम के थ्रू माया एंजेलो वो बताना चाह रही है। तो दिस इज अबाउट द ऑथर। जैसे कि इधर भी लिखा है दैट जो केज्ड बर्ड, जैसे कि मैंने अभी मेटाफर समझाया था आपको, तो जो केज्ड बर्ड है दैट इज एक्चुअली अ मेटाफर फॉर द अफ्रीकन अमेरिकन कम्युनिटीज पास्ट। एंड जो रेस रेस के बेसिस पे, स्किन कलर के बेसिस पे जो भेदभाव होता है या जो ओप्रेशन होता है, स्पेशली ये स्टार्ट हुआ था अमेरिका से, तो उसके लिए वो एक मेटाफर है। जो केज्ड बर्ड है उसका जो ऑपरेशन है वो सिर्फ आइडियोलॉजिकल नहीं है, वो फिजिकल भी है, बिकॉज वो एक केज में है, राइट। तो कैसे जो ओप्रेस्ड लोग होते हैं उनके उनका जो ऑपरेशन होता है उसके सिर्फ आइडियोलॉजिकल लिमिटेशंस भी नहीं, इमोशनल लिमिटेशंस भी होते हैं, बिकॉज इफ यू रिमेंबर अ लाइन द बर्ड इज एंग्री, राइट, उसके फिजिकल लिमिटेशंस भी होते हैं बिकॉज द बर्ड इज केज्ड, उसके साइकोलॉजिकल लिमिटेशंस या साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट भी होता है बिकॉज वो बर्ड इतनी दुखी है कि वो अपने दुख को कम करने के लिए गाना गा रही है, राइट। सो दैट इज वॉट द ऑथर इज ट्राइंग टू से, या दैट इज द मैसेज दैट द ऑथर इज ट्राइंग टू सेंड बाई यूजिंग द मेटाफर ऑफ द बर्ड, राइट। सो आई होप यू अंडरस्टूड द पोएम एंड पोएम में क्या हो रहा है। एक बार दोबारा उसको लाइन बाय लाइन समझने के लिए हम इसको लाइन बाय लाइन समझते हैं। सो आई टोल्ड यू द बैकग्राउंड, आई टोल्ड यू कि ऑथर क्या मैसेज देना चाहती है, ये क्यों लिखा गया है, ये किस टाइम पे लिखा गया है, इसके अंदर क्या हिडन मीनिंग है। तो अब उस बैकग्राउंड को माइंड में रख के देखते हैं कि व्हाट ही ऑथर इज ट्राइंग टू से। अगेन लाइन बाय लाइन पोएम को दोबारा पढ़ते हैं। अ फ्री बर्ड लीव्स ऑन द बैक ऑफ द विंग एंड फ्लोट्स डाउनस्ट्रीम टू द करंट एंड एंड दिस इज विंग इन द ओरियन सन वेव एंड डेयर्स टू क्लेम द स्काई। सो इफ यू लुक एट दीज लाइंस, ऑथर ने साफ साफ लिखा है दैट जो पहली बर्ड है वो फ्री है, एंड एक फ्री बर्ड के पास इतना प्रिविलेज होता है कि वो जहाँ जाना चाहे वो जहाँ तक जा सकती है, वो जैसे जीना चाहे वो जी सकती है, एंड डेयर्स टू क्लेम द स्काई, यानी कि उसके पास इतना करेज होता है, उसके पास इतना कॉन्फिडेंस होता है कि यू कैन लुक फॉरवर्ड टू अचीवमेंट, यू कैन लुक फॉरवर्ड टू हैविंग व्हाटएवर यू वांट, राइट। बट अ बर्ड दैट स्टॉक्स डाउन हिज नैरो केज। सो ये जो सेकेंड पैराग्राफ है इसमें केज्ड बर्ड की इमेजरी है, उसका वो कैप्टिविटी में तो है ही बट उसका केज भी छोटा है, तो उसके पास फ्रीडम तो है ही नहीं, उसके पास स्पेस भी नहीं है। कैन सेल्डम सी थ्रू हिज बार्स ऑफ रेज। सो शी इज ऑल्सो सेइंग दैट जो ओप्रेस्ड होते हैं वो इतना गुस्से से भर जाते हैं कि वो ठीक से ऑब्जेक्टिवली चीज़ों को देख भी नहीं पाते। कैन सेल्डम फ्री थ्रू सी थ्रू हिज बार्स ऑफ रेज इफ विंग्स आर क्लिप्ड। तो अगर आप इस इमेजरी को ध्यान से फील करें तो ये जो इमेजरी है ये एक बंधे हुए इंसान की इमेजरी है, दैट इज विंग्स आर क्लिप्ड, उसके पंख काट दिए गए हैं, हिज फीट आर टाइट, उसके पैर बंधे हुए हैं। सो ही ओपन्स हिज थ्रोट टू सिंग। See, the bird cannot do anything. The bird is already caged. The bird is already in a very narrow space. It can't go out. It can't fly. So the only thing that it can do is sing, right? Because it still has its voice. And that is what the author is trying to say, that in times of distress,
when your rights and your freedom is being encroached upon, you should raise your voice. So इसमें जो motive है singing का या song का, that is actually a metaphor for raising your voice and telling the world how you feel and what you're going through. Because it's very important. That is why raising your voice and words are very important. The cage bird sings with a fearful trill. मतलब वो जो पिंजरे वाला पंछी है वो गा तो रहा है लेकिन वो डरा हुआ है, तो उसके गाने में उसका डर झलक रहा है. ऑफ थिंग्स अननोन, उसने कभी फ्री लाइफ नहीं देखी, वो कभी पिंजरे से बाहर नहीं गया, तो उसको पता ही नहीं कि पिंजरे के बाहर क्या है. तो वो उन चीज़ों के बारे में गा रहे हैं जो कि उसको पता ही नहीं है. ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्ग फॉर स्टिल, तो उसको पता नहीं है कि फ्रीडम क्या होता है, कैसा दिखता है, कैसा लगता है, बट इट लॉन्ग्स फॉर इट. उसको उस फ्रीडम की जो चाह है वो अभी भी है. एंड हिज ट्यून इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल फॉर द केज बर्ड सिंग्स ऑफ फ्रीडम. सो हियर द ऑथर इज सेइंग दैट उसकी जो उसका जो गाना है वो दूर दूर तक जा रहा है, क्योंकि वो फ्रीडम के बारे में गा रही है. एंड फ्रीडम इज अ यूनिवर्सल थिंग, इट्स अ बेसिक ह्यूमन नीड दैट एवरीबडी नीड्स, राइट. द फ्री बर्ड सिंग्स ऑफ अनदर ब्रीड. तो ये जो पैराग्राफ है फ्री बर्ड वाला, इसके थ्रू ऑथर बताना चाह रहा है कि जो लोग फ्री होते हैं वो कितना चिल तरीके से ज़िंदगी जीते हैं, उनके दिमाग में क्या होता है, या उनकी जो वरीज हैं, उनके जो थॉट्स हैं, वो किस चीज़ के अराउंड रिवॉल्व करते हैं. सो द फ्री बर्ड थिंक्स ऑफ अनदर ब्रीज एंड द ट्रेड विंड्स सॉफ्ट थ्रू द साइन ट्रीज एंड द फैट वर्म्स वेटिंग ऑन अ डॉन ब्राइट नॉट एंड नेट साइज. तो जो फ्री बर्ड, उसको कोई चिंता नहीं है बिकॉज उसके पास ऑलरेडी फ्रीडम है, राइट. तो वो किस बारे में सोच रहा है, वो विंड्स के बारे में सोच रहा है, वो जो फैट वर्म्स वो जो खाएगा अपने खाने के बारे में सोच रहा है. बट अ केज बर्ड स्टैंड्स इन द ग्रेव ऑफ ड्रीम्स, हिज शैडो शाउट्स फॉर अ नाइटमेयर स्लीप, हिज विंग्स आर क्लिप, हिज फीट आर टाइट, सो ही ओपन्स हिज थ्रोट टू सिंग. सो इसमें जो ये लाइन्स है, हिज विंग्स आर क्लिप एंड हिज फीट आर टाइट, ये बार बार रिपीट हुई है. एंड इस रेपिटेशन के थ्रू जो ऑथर है वो उस इमेजरी को रीट्रेट करना चाहता है कि वो कितना बंधा हुआ है. द केज बर्ड सिंग्स विद अ फियरफुल ट्रेल ऑफ थिंग्स अननोन बट लॉन्ग फॉर स्टिल एंड हिज ट्यून इज हर्ड ऑन द डिस्टेंट हिल फॉर द केज बर्ड सिंग्स ऑफ फ्रीडम. सो ये जो कंपैरिजन है दोनों बर्ड्स का, इसके थ्रू द पोएट इज ट्राइंग टू शो कि एक साइकोलॉजिकल माइंडसेट, या जो दो बर्ड हैं जो बहुत डिफरेंट सर्कमस्टांसेस में रह रही हैं, दोनों की मनोस्थिति क्या है, राइट. सो दिस इज द मैसेज मीनिंग एंड एनालिसिस ऑफ द पोएम. इट्स अ ब्यूटिफुल पोएम, वेरी ईजी, बाय माया एंजेलो, राइट. ऑलराइट, सो दिस इज डन. नाउ लेट अस मूव टू द सेकेंड पोएम. I don't know how many of you studied in CBSE, but CBSE ne I think
एट स्टैंडर्ड में या टेंथ स्टैंडर्ड एनसीईआरटी में एक पोएम है हमारे कोर्स में, दैट इज नाइट ऑफ स्कॉर्पियन. तो वो भी निधि मेडिकल ने लिखी है, और निधि मेडिकल की जो पोएम है पोएम्स हैं वो काफ़ी इंडियन कल्चर के बारे में होती हैं, इंडियन कॉन्टेक्स्ट में होती हैं, इंडियन कल्चर की जो छोटी छोटी चीज़ें हैं उनको हाईलाइट करती हैं. तो लेट्स रीड द पोएम वंस, देन वील read like we'll discuss the analysis ki poem mein ho kya raha hai, then we will read poem again. So the poem goes like, friends, our dear sister is departing for foreign in 2-3 days, and we are meeting today to wish her bon voyage. Bon voyage matlab hota hai shubh yatra. You are all knowing friends what sweetness is in Miss Pushpa. I don't mean only external sweetness, but internal sweetness. Miss Pushpa is smiling and smiling, even for no reason, but simply because she is feeling. Miss Pushpa is coming from very high family. Her father was a renowned advocate in Balsar or Surat. I'm not remembering now which place. Surat. Ah yes. Only once I stayed in Surat with family members of my uncle's very old friend. His wife was cooking nicely. After a long time, coming back to Miss Pushpa, she is the most popular lady, with men also and ladies also. When I asked her to do anything, she was saying, just now I'll do it. That is showing good spirit. I'm always appreciating good spirit. Miss Pushpa is never saying no, whatever I or anybody is asking. She is always saying yes, and today she is going to improve her prospect, and we are wishing her bon voyage. Now I ask other speakers to speak, and afterwards Miss Pushpa will do the same. So agar aap is poem ko thoda dhyan se dekhe to isme aisa lag raha hai, matlab jo image mujhe samajh mein aa rahi hai wo ye ki isme koi ek uncle hai ya fir koi ek sir hai jo speech de rahe hain, aur teen kuch aisa hai ki unki colleague hai, unki friend hai Miss Pushpa. इस पुष्पा जो है वो फॉरेन जा रही है, वो इंडिया के बाहर जा रही है अपने करियर प्रोस्पेक्ट्स को इम्प्रूव करने के लिए, और ये उनके लिए एक फेयरवेल स्पीच दी जा रही है जिसमें वो जो अंकल हैं वो लोगों को एड्रेस कर रहे हैं, फ्रेंड्स आर डियर सिस्टर. तो मतलब भाइयों और बहनों, हमारी प्यारी बहन, हमारी प्यारी दोस्त इज डिपार्टिंग फ्रॉम फॉरेन इन 2-3 डेज, यानी कि वो विदेश जा रही हैं 2-3 दिन में. And we are meeting today to wish her bon voyage. और आज हम सब इकट्ठे हुए हैं उनको शुभ यात्रा या मंगल यात्रा विश करने, right? So basically, first paragraph में क्या हो रहा है? First paragraph में एक अंकल हैं जो बहुत सारे लोग बैठे हैं उनको संबोधित कर रहे हैं, और वो बता रहे हैं कि उनके उनकी एक फ्रेंड है मिस पुष्पा जो कि फॉरेन जा रही है, राइट. नाउ जब आप फेयरवेल स्पीच देते हैं या जब भी आप किसी को गुड लक विश करते हैं, गुड बाय विश करते हैं, तो यूजुअली उस स्पीच की क्या थीम होती है, आप उस स्पीच में क्या करते हैं? आप बताते हैं कि वो इंसान कितना अच्छा है और आपका कितना अच्छा एक्सपीरियंस रहा उस इंसान के साथ, आप कितना मिस करेंगे उस इंसान को, आप उसकी अच्छी अच्छी क्वालिटीज हाईलाइट करते हैं, उसकी तारीफ को फुल मानते हैं. दैट इज एग्जैक्टली व्हाट आवर अंकल इज डूइंग इन दिस पॉइंट. सेकंड पैराग्राफ, You are all knowing friends what sweetness is in Miss Pushpa. आप सबको पता है कि Miss Pushpa कितनी स्वीट है. I don't mean only external sweetness but internal sweetness. मतलब वो बाहर से जितनी अच्छी है उतनी ही वो सुंदर, उतनी ही वो अंदर से भी अच्छी है, यानी कि वो जितनी सुंदर है उतनी ही वो दिल की भी अच्छी है, right? Miss Pushpa is smiling and smiling even for no reason but simply because she is feeling. So he is trying to say that Miss Pushpa has a very smiling face. She keeps smiling all the time, and that's a good quality. फिर वो उनका थोड़ा background के बारे में बताते हैं, उनकी family के बारे में बताते हैं कि Miss Pushpa is coming from very high family, मतलब बहुत अच्छे बड़े घर से आती हैं. Her father was a renowned advocate in Balsar और Surat. तो उनके जो father हैं वो बहुत बड़े वकील थे, या तो Balsar में या तो Surat में. I am not remembering now which place. मुझे अभी याद नहीं है कि कौन सी जगह. फिर वो सूरत के बारे में बात करने लगते हैं, तो सूरत, हाँ यार, यस,
Once only I stayed in Surat with family members of my uncle's very old friend. His wife was cooking nicely. That was a long time ago. तो वो बता रहे हैं कि वो एक बार सूरत में रुके थे अपने दोस्त के अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ अपने अंकल के घर पे फ्रेंड के घर पे और उनकी वाइफ ने बड़ा अच्छा खाना बनाया था और वो बहुत लंबे समय पहले था. सो सी वील एनालाइज वंस वी आर डन रीडिंग द पोएम कि जो पोएट है थी इस पोएम में बहुत सारी और चीज़ें हैं. इसकी लैंग्वेज इसकी इंग्लिश थोड़ी इधर उधर है. हम यूजली लाइक देर आर लॉट ऑफ ग्रामेटिकल मिस्टेक्स. द यूजेज ऑफ लैंग्वेज इज नॉट वेरी करेक्ट. फिर ये जो पूरा अंकल का कैरेक्टर है ये कैरेक्टर बड़ा इंटरेस्टिंग है. और ये जो सूरत वाला पैराग्राफ है जिसमें वो बता रहे हैं कि एक टाइम पे वो अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ सूरत में रहते. तो वो हम सबकी लाइफ में ऐसे अंकल्स होते हैं जो कुछ बोल रहे होते हैं और वो बोलते बोलते वो अपने में इतना खो जाते हैं कि वो अपने पास्ट की बातें बोलने लगते हैं या फिर अपने पर्सनल एक्सपीरियंस की बातें बोलने लगते हैं. तो that is what is happening here, that is what the uncle is doing here. क्योंकि वो मिस पुष्पा के बारे में बता रहे थे, उनके बैकग्राउंड और फैमिली के बारे में बता रहे थे और वो डाइग्रेस कर गए. मतलब वो अपनी सूरत के एक्सपीरियंस के बारे में बताने लगे. नाउ कमिंग बैक टू मिस पुष्पा, शी इज मोस्ट पॉपुलर लेडी विद मेन ऑल्सो एंड लेडीज ऑल्सो. बेसिकली उनके कहने का मतलब है कि उनको सब पसंद करते हैं. वो हेलो यस, आपने अपना वीडियो ऑफ किया हुआ है? उसको ऑफ करके दोबारा ऑन करती हूँ. हाँ जी कीजिए. मैंने दोबारा ऑन कर दिया है, आप बता दीजिएगा अगर आपको दिख रहा हो तो. यहाँ से सब कुछ मेरे एंड से सब कुछ ऑन है. I can see myself. So हाँ जी हो गया. ओके ओके. आपका बैकग्राउंड में मैम आपका बैकग्राउंड में कूलर वगैरह कुछ ऑन है क्या? फैन ऑन है. हाँ उसकी काफी ज्यादा साउंड डिस्टर्ब आ रही है पीछे से. अच्छा जी. और आपकी आवाज किसी वजह से स्टूडेंट्स को ना सुन भी थोड़ा सा डिस्टरबेंस आ रहा था. ठीक है अच्छा मैं कोशिश करती हूँ कि मैं माइक को थोड़ा पास रखूँ. इसे बेटर ना हम थे गुड बाय पार्टी फॉर मिस पुष्पा पे एंड हम बात कर रहे थे निधि नवेदी की पोएम की. सो वो मिस पुष्पा के बारे में बता रहे हैं कि उनको सब पसंद करते हैं. व्हेनेवर आई आस्क हर टू डू एनीथिंग शी वाज सेइंग जस्ट नाउ ओनली आई विल डू इट. That is showing good spirit. I am always appreciating the good spirit. तो वो ये बोल रहे हैं कि उनसे कुछ भी बोलो वो तुरंत कर देती हैं. तो he is trying to appreciate her. He is trying to appreciate the spirit she has. He is trying to appreciate the qualities she has. Miss Pushpa is never saying no. Whatever I or anybody is asking, she is always saying yes. And today she is going to improve her prospects. तो बेसिकली वो ये बोले तो वो कभी ना नहीं बोलती. वो जो भी कोई कुछ भी बोलता है तो वो बहुत आराम से बहुत प्यार से कर देती है. और आज वो जा रही है अपना करियर प्रोस्पेक्ट इम्प्रूव करने के लिए. एंड वी आर विशिंग हर बॉन वॉयज. नाउ आई आस्क अदर स्पीकर्स टू स्पीक एंड आफ्टरवर्ड्स मिस पुष्पा विल डू समथिंग. वो लास्ट टाइम वो बोलते हैं कि अब मैं चाहूँगा कि बाकी लोग कुछ बोलें और उसके बाद फिर मिस पुष्पा जो है वो आखिर में बोलेंगे. राइट सो That is the poem. It's a very funny poem. इसमें जो अंकल का character है, इसमें जो भी चीज़ें, जो भी figures of speech used हुए हैं, they make the poem very funny. We'll analyze the poem. We'll take a short break. Let's come back. The break is over.
we were talking about Nizam Ezekiel and his poem Goodbye Paris for Miss Pushpa. जैसे कि मैंने मेंशन किया कि पोएम में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ी सी ऑफ हैं, लेकिन वो डेलिबरेट हैं. वो पोएम वो पोएट ने डेलिबरेटली की है और उन्होंने क्यों की है ये देखते हैं. तो इस पोएम में काफ़ी अच्छे तरीके से समझ में आ रहा है कि क्या हो रहा है. पर इसमें इस पोएम में कुछ कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ी सी टेढ़ी हैं, थोड़ी सी ऑफ है. यानी कि जैसे फॉर इंस्टेंस वो जो अंकल का कैरेक्टर है, तो वही कैरेक्टर पोएम में क्या क्या थीम्स हाईलाइट हो रही हैं, या फिर जैसे कि लास्ट पोएम हमने देखी तो काफ़ी सीरियस पोएम थी, उसमें एक हिडन मैसेज था, उसमें एक बैकग्राउंड था. इसका क्या बैकग्राउंड है या इसका क्या हिडन मैसेज है, या इसमें इस पोएम के थ्रू पोएट क्या बोलना चाह रहे हैं, क्या हाईलाइट करना चाह रहे हैं, तो वी लुक एट दैट. तो ये जो पोएम है इसमें जैसे कि मैंने बोला, एक फ्रेंड है मिस पुष्पा के जो स्पीच दे रहे हैं उनके लाइक फेयरवेल स्पीच दे रहे हैं उनके जाने पर, राइट. अगर इस पोएम की हम थीम्स की और एनालिसिस की बात करें तो यहाँ पे बेसिकली एजिकल ने दो चीज़ों का मजाक बनाया है. उन्होंने एक तरीके से इट्स अ सटायर, इट्स अ फन, इट्स अ ह्यूमरस टेक ऑन टू थिंग्स. वन इज द वे हाउ इंडियन पीपल, हाउ इंडियन the Indian, especially the older generation, use English. And the second is ये जो tendency होती है Indians की विदेश जाने की, you know, वो समझते हैं कि इंडिया से इंडिया में रहने से पहले कि आप बाहर चले जाएँ. तो basically इस poem के थ्रू Ezekiel ने दो चीज़ों पर व्यंग कसा है. उन्होंने एक थीम ली है ऑफ दी इंडियन एजुकेटेड अर्बन क्लास, और उनके जो बोलने के तरीके होते हैं या उनकी जो सोच होती है या उनके जो कैरेक्टर्स होते हैं, कैरेक्टर स्टीरियोटाइप होते हैं, उन पर Ezekiel ने व्यंग कसा है, व्यंग के थ्रू उन्होंने ह्यूमर क्रिएट किया है. सो अगर आप ध्यान से देखें इस गेम को, तो इसमें कुछ कुछ लाइनें हैं जो ग्रामेटिकली इनकरेक्ट हैं एंड विच डोंट मेक एनी सेंस. जैसे ये जो लाइन है, यू आर ऑल नोइंग फ्रेंड, तो अगर आप हिंदी में इसको ट्रांसलेट करें, दोस्तों आप सब जानते हैं, दोस्तों आप सब जानते हैं, इस हिंदी सेंटेंस को आप इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करें, फ्रेंड यू ऑल नो. आप इसको सिंपल प्रेजेंट में ट्रांसलेट करेंगे, जबकि ये जो लाइन है यू आर ऑल नोइंग फ्रेंड, ये प्रेजेंट कंटिन्यूस में है, जो कि गलत है, जो कि ग्रामेटिकली गलत है. तो एक इतने बड़े पोएट जो Nizam Ezekiel के Ezekiel जितने बड़े स्टेचर के हैं, उन्होंने गलत इंग्लिश की यूज़ की है अपने पोएम में. सो दैट इज़ डेलिबरेट. ये जो गलत इंग्लिश है, ग्रामेटिकली इनकरेक्ट उल्टी सीधी इंग्लिश है, इसके थ्रू Nizam Ezekiel व्यंग कस रहे हैं. इट्स अ पन, इट्स अ सटायर ऑन हाउ इंडियंस यूजली टेंड टू स्पीक इंग्लिश. एंड उसमें दो तीन चीज़ें हैं. सो एक तो इंडियंस का जो इंग्लिश बोलने का तरीका होता है, दैट इज़ ऑफन ग्रामेटिकली इनकरेक्ट, और वो बड़े कॉन्फिडेंस से बोलते हैं और ग्रामेटिकली इनकरेक्ट यू नो इंग्लिश को भी. तो उस चीज़ से एक यंग है कि अलॉट ऑफ इंडियंस, बिकॉज इट इज़ आवर सेकेंड लैंग्वेज, इट्स नॉट आवर नेटिव लैंग्वेज, इट्स नॉट आवर मदर टंग, सो वी डोंट नो अलॉट ऑफ ग्रामेटिकल रूल्स ऑफ इंग्लिश, वी टेंड टू स्पीक, वी टेंड टू मेक मिस्टेक्स. तो उस पर एक व्यंग करता है. एंड देन एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जिसपे ऑथर ने व्यंग करता है, वो ये
कि इंग्लिश कैसे एक स्टेटस सिंबल है हमारी कंट्री में. इंग्लिश सिर्फ एकमात्र लैंग्वेज नहीं है, इंग्लिश इज स्टेटस सिंबल. एंड लोगों को लगता है कि वो अगर इंग्लिश बोलेंगे तो उनका स्टेटस ज़्यादा हाई हो जाएगा या फिर पीपल विल थिंक ऑफ देम हाईली, राइट. तो जो ऑथर का व्यंग है अंकल और अंकल की इंग्लिश पे, दैट इज टू हाईलाइट कि हम इंडियंस की मेंटालिटी होती है कि हम इंग्लिश को स्टेटस सिंबल मानते हैं, राइट. तो अगर वो अंकल चाहते तो वो हिंदी में भी स्पीच दे सकते थे, बट ही चोज टू गिव अ स्पीच इन इंग्लिश. एंड व्हाई डू वी चूज इंग्लिश ओवर हिंदी, दैट इज आर मदर टंग, या फिर व्हाई डू वी चूज इंग्लिश ओवर सो मेनी ऑफ आर ओन लैंग्वेजेस डिस्पाइट द फैक्ट दैट इंग्लिश इज नॉट आर लैंग्वेज. Because English is considered to be a state symbol in our country, and that is because we have that slave mentality. We have been ruled by the British for over like 200 years, and we, वो जो British जो चाहते थे कि Indians उनके culture को superior माने, उनकी language को superior माने, they were successful in actually making us think that way, and we still think like that. We still consider English as a state symbol. So that is something जिसमें सटायर मार रहे हैं निजम एडिकल अंकल के थ्रू और अंकल की इंग्लिश के थ्रू. एक और चीज जिसपे निजम एडिकल सटायर मार रहे हैं वो ये कि हम लोगों का एक सोच है, स्पेशली ओल्डर जनरेशन का, जो हमारे फादर्स की जनरेशन है, उसका एक सोच है कि इंडिया में जो लाइफ स्टाइल है वो इतनी अच्छी नहीं है, इंडिया में बहुत करप्शन है या इंडिया में इतनी प्रॉब्लम्स हैं, तो इससे अच्छा बाहर चले जाएं. तो आपने भी अपने पेरेंट्स से सुना होगा कि बेटा इंडिया में कुछ नहीं रखा, बाहर विदेश सेटल हो जाओ, अमेरिका चले जाओ, यूके चले जाओ. तो वो जो टेंडेंसी है लोगों की विदेश जाने की, अपने करियर को बढ़ाने के लिए, अपने करियर प्रोस्पेक्ट्स को इम्प्रूव करने के लिए, ऑथर उस पर भी एक सटायर करते हैं. तो इस चीज़ पर सटायर है. एंड देन और भी बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ें हैं, वो जो इंडियन वे ऑफ स्पीकिंग है, या फिर वो जो एक कैरेक्टर है वो इंडियन अंकल का, उस पर जो उसकी कुछ नेटी कितनी जो है उन पर सटायर है. तो जैसे जो अंकल हैं वो बड़े जोवियल नेचर के हैं, काफ़ी पॉजिटिव हैं, ह्यूमरस हैं. देयर इज़ वन मोर थिंग दैट द ऑथर वांट्स टू हाईलाइट इज द लैक ऑफ हिज पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स. So he does not really know how to give a speech, but he's still giving a speech, right? He's speaking in public with a lot of confidence, despite the fact that he does not have any public speaking skills, which is good. But it's just something that the author is making fun of. And he's also talking about how, this is, आपको अगर याद है, एक paragraph है इसमें, जिसमें वो अंकल सूरज की बात करने लगते हैं, मिस पुष्पा की बात से हट के. तो अक्सर हम इंडियंस की ये टेंडेंसी होती है, हम एक चीज़ बोल रहे होते हैं और हम बोलते बोलते इतना खो जाते हैं, इतना डाइग्रेस कर जाते हैं कि हम दूसरी चीज़ें बोलने लगते हैं, हम अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में बोलने लगते हैं. सो जैसे अक्सर आपने सुना होगा कि अरे हम तुम यहाँ से हो, अरे हम भी वहाँ से, हम यहाँ गए थे एक बार अपने चाचा के ताऊ के लड़के घर पे. तो दिस इज एग्जैक्टली व्हाट इज हैपनिंग इन दिस पैराग्राफ. हाँ, वो ये जो बोलते हैं कि वंस आई स्टेड इन सूरत विद फैमिली मेम्बर्स ऑफ माई अंकल्स वेरी ओल्ड फ्रेंड, राइट. तो वो जो हम जो जिस तरीके से अपने फैमिली रिलेशन की बात करते हैं, जिस तरीके से हम बात करते हैं, उस पर ऑथर ने लाइक यू नो चुटकी दी है, या फिर उस पर ऑथर ने ह्यूमर क्रिएट किया है. एंड This poem is simple, and this poem tells a lot about the mentality and the culture of the Indian urban class. Because जिस तरीके से लोग usually बोलते हैं एथिकल, ये उस तरीके से ही दर्शाया है, पहले ही दिखाया है, right? एक और tendency होती है हम Indians की, जिसपे again एथिकल ने comment किया है, हमारी आदत है हम अपना social superiority बड़ा flaunt करते हैं, या फिर हम अपने फैमिली बैकग्राउंड को बड़ा फ्लॉन्ट करते हैं कि मेरे फादर ये करते हैं, मैं इस घर से हूँ, मैं इस फैमिली से हूँ. तो जो वो स्पीच दे रहे हैं अंकल, वो मिस पुष्पा की फैमिली के बारे में बताने लगते हैं, जबकि उसकी इतनी ज़रूरत नहीं है. तो दिस इज़ ऑल्सो वन ऑफ द थिंग्स दैट एथिकल हैज क्रिटिसाइज, राइट.
दिस इज व्हाट द पोएम इज ऑल अबाउट. बेसिकली इस पोएम के थ्रू वो जो एवरीडे इंग्लिश लैंग्वेज होती है, जिस तरीके से लोग इंडियन लोग यूज करते हैं उसका, जो उनके पब्लिक स्पीकिंग के तरीके होते हैं, जिस तरीके से वो स्पीच देते हैं, जो उनकी मेंटालिटी है, जो कुछ चीज़ें हैं उन पे ऑथर ने व्यंग बताया. सो दिस इज जस्ट अ ह्यूमरस पोएम. सो दिस इज व्हाट इज हैपनिंग इन द पोएम. सो वी आर डन विद टू पोएम्स नाउ. लेट अस कम टू थर्ड पोएम. So the third poem's title is Once Upon a Time, and it's written by Gabriel Okara. So Gabriel Okara, एक Nigerian writer, एक Nigerian poet थे. अगर author के बारे में इधर कुछ लिखा है तो I'll tell you later. I'll tell you Gabriel Okara के बारे में थोड़ा और. तो Gabriel Okara जो है वो एक Nigerian poet है, Africa से है. And ये जो poem है Once Upon a Time, इसमें basically एक father और उसके son में conversation हो रहा है. इसमें वो father जो है वो अपने son से बात कर रहे हैं और क्या क्या conversation हो रहा है वो देखते हैं poem पढ़ते हैं. Once upon a time, son, they used to laugh with their hearts and laugh with their eyes. But now they only laugh with their teeth, and their eyes, block cold eyes, search behind my shadow. There was a time indeed they used to shake hands with their hearts. But that's gone, son. Now they shake hands without hearts, while their left hand search my empty pockets. Feel at home, come again, they say. And when I come again and feel at home once, but there will be no thrice, for then I find the doors shut on me. So I have learned many things, son. I have learned to wear many faces, like dresses, home face, office face, street face, post face, cocktail face, with all their comforting smiles, like a fixed portrait smile. So, आप क्या लगता है इस poem में क्या हो रहा है? इस पोएम की अगर आप ओपनिंग लाइन देखें तो ओपनिंग लाइन है वंस अपॉन अ टाइम सन. तो ओपनिंग लाइन से हमें ये पता लगता है कि एक फादर अपने बेटे को एड्रेस कर रहे हैं और जैसे आई एम प्रीटी श्योर कि जो इस टाइप की जो कॉन्वर्सेशन है हम सब के अपने पेरेंट्स के साथ, अपने फादर या मदर्स के साथ किए हैं, जहाँ पे आपके फादर जो है अपने जमाने की चीज़ें बताते हैं, उस जमाने में ऐसा होता था, उस जमाने में वैसा होता था, और कहीं ना कहीं वो नॉस्टैल्जिक फील करते हैं. नॉस्टैल्जिक मतलब नॉस्टैल्जिक फील करना मतलब पुरानी चीज़ों को याद करके इमोशनल होना, दैट इज वेरी नॉस्टैल्जिक. तो इसमें भी जो पोएट हैं वो अपने बेटे से बात कर रहे हैं और वो बीती हुई बातों को उस टाइम पे उनके जमाने में पुराने बीते टाइम में कैसे हुआ करते थे उनको सोच के वो नॉस्टैल्जिक फील करते हैं. तो ये बोल रहे हैं ना वंस अपॉन अ टाइम लोग अपने दिलों से हंसते थे और अपनी आंखों से हंसते थे, लेकिन अब लोग सिर्फ अपने मुंह से हंसते हैं और उनकी आंखों में उनकी हंसी नहीं झलकती है. तो बेसिकली व्हाट इट साइड टू से इज दैट एक कुछ टाइम पहले हमारे ज़माने में लोग के पास बड़ा दिल हुआ करता था या लोग ज़्यादा जेन्युइन हुआ करते थे, लोग ज़्यादा रियल हुआ करते थे, लोग ज़्यादा इंजॉय करते थे. बट अब लोग सिर्फ फेक होते हैं. नो दे फेक देयर लाफ्टर. देयर वाज़ अ टाइम इंडीड दे यूज्ड टू शेक हैंड्स विद देयर हार्ट, दिल से हाथ मिलाते थे, लेकिन अब वो चला गया. दैट्स वन टाइम. नाउ दे शेक हैंड्स विदाउट हार्ट. तो अब अगेन इसमें भी जो पोएट है वो यही चीज़ बोल रहे हैं कि अब लोगों के पास उतना बड़ा दिल नहीं है या फिर लोग उतने जेन्युइन नहीं हैं, लोग फेक हैं, या फिर अगर लोग इमोशन का दिखावा भी करते हैं तो वो रियल नहीं होता. राइट, इट्स जस्ट दिखावा. व्हाइल देयर लेफ्ट हैंड
search my empty pockets. So basically he is trying to say that people are very money-minded. लोग आपसे तब इसलिए ही इतना ही काम रखते हैं जितना आप उनके काम आता है या फिर आपसे आप लोगों को आपसे नहीं आपके पैसों से काम करते That's what he's saying. So he's bitter. वो जो उनकी जो टोन है इस पोएम में that is bitter, that is angry. Feel at home, come again and say, and then when I come again and feel at home, तो उनके दरवाजे बंद हो जाते हैं तो यहाँ पे वो ये बोल रहे हैं कि कहने को तो सब बोल देते हैं कि आप आना हमारे घर दोबारा आना अपना ही घर समझो बट अगर आप बहुत ज़्यादा उनके घर जाने लगे तो फिर वो अपने दरवाजे बंद कर देते हैं सो आई लर्न मैनी थिंग्स सन आई हैव लर्न टू वेयर मैनी थिंग्स तो वो ये बोल रहे हैं कि मैंने लोगों का बिहेवियर देख के अब काफ़ी कुछ सीख लिया मैंने ये सीख लिया है कि नकाब कैसे पहनते हैं या फिर अलग अलग चेहरे कैसे पहनते हैं घर पे अलग चेहरा होता है कपड़ों की तरह राइट घर का अलग चेहरा ऑफिस पे अलग चेहरा बाहर आप जा रहे हैं तो अलग चेहरा अगर आप किसी को होस्ट कर रहे हैं कि मेहमान को बुला रहे हैं तो वो मेहमानियों का चेहरा कॉकटेल पे पार्टी में जा रहे हैं तो पार्टी एनिमल वाला चेहरा सो उन्होंने भी सीख लिया है कि डिफरेंट सेटिंग्स में डिफरेंट लोगों के साथ अलग अलग बिहेव सीख रहे हैं एंड वो ये बोलते हैं कि आई हैव लर्न टू लव ओनली विद माई आई शेक हैंड्स विदाउट माई हार्ट आई हैव ऑल्सो लर्न टू से गुड बाय व्हेन आई नीड गुड रिजंस टू से ग्लैड टू मीट यू विदाउट बीइंग ग्लैड एंड टू से इट्स बीन नाइस टॉकिंग टू यू आफ्टर बीइंग बोर्ड तो वो ये बोल रहे हैं कि अब मैंने भी सीख लिया है अपना चीज़ों में अटैच ना होके सिर्फ दिखावे वाली हंसी हंसना या फिर अब मैं भी जब किसी से हाथ मिलाता हूँ तो आई डोंट हैव माई हार्ट इन या फिर मैंने भी सीख लिया है कि कुछ और कहते कहते हैं और कुछ और करते कहते हैं यू नो हाउ टू से थिंग्स दैट यू डोंट एक्चुअली मीन हाउ टू से गुड बाय विद लव व्हेन यू एक्चुअली डोंट मीन इट या फिर हाउ टू से ग्लैड टू मीट यू विदाउट एक्चुअली बीइंग ग्लैड सो पॉइंट ये है वो ये बोल रहे हैं कि उन्होंने भी सीख लिया है कि दिखावा कैसे करते हैं बट बिलीव मी सन आई वॉन्ट टू बी वॉट आई यूज टू बी वेन आई वॉज लाइक टू आई वॉन्ट टू अनलर्न दीज ऑल दीज म्यूटिंग थिंग्स म्यूट कॉल आई वॉन्ट टू रीलर्न हाउ टू लाफ व्हेन आई लाफ इन द मिरर शोज ओनली माई फेस इट इज सिक्स पेन तो वो ये बोल रहे हैं कि मैंने ये सब सीख तो लिया है कि मैं नहीं चाहता ये सब करना सबसे ज़्यादा जो मैं चाहता हूँ वो ये कि मैं चाहता हूँ कि मैं जब तुम्हारे जैसा था मैं वैसा बन जाऊँ तो वी कैन सेफली अज्यूम हियर दैट जो मैन अपने बेटे से बात कर रहा है वो बेटा छोटा है वो बच्चा है और वो ये बोल रहे हैं कि वो लाइक पोएट बोल रहे हैं कि मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारी तरह सबसे बच्चा बन जाऊँ मेरे को ये सब नहीं मुझे ये सब नहीं सीखना मुझे ये जो चीज़ें मैंने सीखनी मुझे अनलर्न करनी है मुझे दोबारा से सीखना है कि कैसे हंसते हैं क्योंकि अभी मेरी जो हंसी है वो बहुत खोखली है बहुत खाली है राइट लाइक व्हेन आई लुक इन द मिरर इट ओनली शोज माय टीथ लाइक अ स्नेक्स बेयर फैंग सो शो मी सन हाउ टू लव शो मी हाउ आई यूज टू लव स्माइल वंस अपॉन अ टाइम व्हेन आई वाज लाइक यू तो वो ये बोल रहे हैं कि मुझे सिखाओ कि कैसे हंसते हैं मुझे याद दिलाओ कि मैं जब तुम्हारी उम्र का था तो मैं कैसे हंसता था तो बेसिकली व्हाट इज लाइक तो ये जो थीम है ये जो पोएम है इसमें बहुत सारी थीम्स है हाँ इट्स अ सिंपल पोएम इसमें द थीम ऑफ नॉस्टैल्जिया इज देयर जो पोएट हैं वो सोच सोच के काफ़ी नॉस्टैल्जिक फील कर रहे हैं कि उनका जो ज़माना था जब वो बच्चे थे तो टाइम कितना अलग था लोग कितने अलग थे लोग कितने अच्छे थे अब सब लोग फेक हैं सब लोगों ने गलत चीज़ें सीखी हैं सब लोग सिर्फ दिखावा करते हैं कोई किसी से मिलना नहीं चाहता वो अपने बच्चे से बोल रहे हैं कि मुझे भी तुम्हारी तरह बनना है मुझे भी दोबारा से उसी वही बनना है जब मैं खुले दिल से रास्ता था तो ये सीन फीलिंग नॉस्टैल्जिक दैट इज वेरी ब्यूटिफुल थीम इन दिस पोएम दैट द पोएट इज ट्राइंग टू लर्न फ्रॉम हिज सन दैट इज हिज चाइल्ड सी दिस पोएम इज वेरी रिलेटेबल तो एज आई सेड कि ये जो कॉन्वर्सेशंस हैं
जब जैसे आप बूढ़े लोगों से बात करें, स्पेशली अपने ग्रैंड पेरेंट्स से या फिर आप अपनी फैमिली से बात करें, तो उनका वो यूजली यही बोलते हैं कि हमारा ज़माना अच्छा था, लोग अच्छे थे, लोग एक साथ रहते थे, खुश रहते थे, कम में रहते थे लेकिन खुश रहते थे, राइट? नाउ तो पीपल आर नॉट सैटिस्फाइड, आर नॉट हैप्पी, सो दैट फील इज देयर, सो इट्स वेरी रिलेटेबल. एंड ऑल्सो द मैन इज ट्राइंग टू लर्न फ्रॉम अ चाइल्ड. अक्सर बोला जाता है कि अगर आपको हंसना सीखना है तो आप एक बच्चे से सीखें, राइट? सो ही यर्न्स, ही लॉन्ग्स फॉर दैट दो सिंपलर टाइम्स, एंड ही लर्न्स, लाइक ही यर्न्स फॉर लाइक बीइंग अ चाइल्ड अगेन, बिकॉज चाइल्डहुड इज अ सिंपलर टाइम. चाइल्डहुड में आप बहुत जेन्युइन होते हैं. आप अगर हंसते हैं तो यू मीन इट, राइट? अगर आप कुछ बोलते हैं तो यू मीन इट. सो ही यर्निंग फॉर दैट, दैट इज द लाइक मोटा मोटा रफली द मीनिंग ऑफ द पोएम. थोड़ा और इसको एनालाइज करते हैं लाइन बाय लाइन, थोड़ा और देखते हैं कि इसमें क्या है. बेसिकली वी हैव ऑलरेडी एस्टैब्लिश की जो पोएट हैं वो ये मानते हैं कि जो पिछला ज़माना था वो बेटर था. एंड वो क्यों बेटर था? बिकॉज ही थिंक्स दैट पीपल वर नॉट आफ्टर योर मनी. लोग आपकी आंखों में देख के स्माइल कर सकते थे लेकिन उनके पास कोई छिपाने के लिए नहीं था, राइट? आपके फाइनेंशियल स्टेटस से उनको इतना फर्क नहीं पड़ता था. ही बिलीव दैट अब दुनिया बहुत नेगेटिव हो गई है, अब लोग हैं जो काफ़ी नेगेटिव हो गए हैं. एंड ही इज ऑल्सो फीलिंग अ लिटिल रिजेंटफुल, बिकॉज उनको ऐसा लगता है कि ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि लोगों ने वेस्टर्न आइडियल्स को अपना लिया है. जैसे हमारे पेरेंट्स भी बोलते हैं कि इंडियन वैल्यूज जो है वो बेटर है, हम लोग ज़्यादा वेस्टर्न कल्चर की तरफ मुड़ते जा रहे हैं. दैट इज़ वाई वी आर लूजिंग वेरी सिंपल थिंग्स विच आर वेरी स्पेसिफिक टू आर कल्चर, हाउ टू रिस्पेक्ट आर एल्डर्स, हाउ टू नॉट बी फेक, हाउ टू बी जेन्युइन, हाउ टू नो, हाउ टू लिव इन लेस, राइट? एंड दिस इज़ वेरी रिलेटेबल. अभी लॉकडाउन चल रहा है एंड ऑल ऑफ अस हैव लिमिटेड मीन्स, हमारे पास लिमिटेड इलेक्ट्रिसिटी, लिमिटेड खाना, लिमिटेड फ्रीडम है. एंड दैट इज़ वाई वी आर वेरी बैड एट अडाप्टिंग, बिकॉज हमें आदत नहीं, राइट? हमें आदत है अनलिमिटेड की. आर ग्रैंड पेरेंट्स आर नॉट समथिंग दैट मच, उनको आदत है. सो दैट जनरेशन थिंग इज देयर, थिंग्स हैव ऑब्वियसली चेंज्ड, एंड दैट इज व्हाट द पोएट इज सेइंग. एंड देन द टोन इज आयरोनिक ऑल्सो, बिकॉज ऑथर को भी पता है कि वो दोबारा बच्चे नहीं बन सकते, वो ज़माना वापस नहीं आएगा. तो कहीं ना कहीं ही इज़ अ लिटिल बिटर. गैब्रियल ओकारा जो है वो अफ्रीकन पोएट है, एंड अफ्रीकन कल्चर भी काफ़ी इंडियन कल्चर से सिमिलर है. एंड वो जो थीम है दैट यू नो लाइक वेस्टर्न कल्चर इज नॉट दैट ग्रेट, योर ओन कल्चर इज बेटर, वो थीम इसमें भी है, राइट? So I think this we have covered the basic crux of the poem. Now let's jump to the last poem in our course. That is the title of the poem is Afternoon in School, The Last Lessons. I think this is a different title. Last Lesson of the Afternoon. Last Lesson of the Afternoon, that's the title of the poem, and the poet is D.H. Lawrence. D.H. Lawrence एक बहुत famous British poet हैं. उन्होंने बहुत सारे novels लिखे हैं and this is one of his poems. T.H. Lawrence used to write in the 1900s. So let's read the poem first. इसमें कुछ difficult words हैं, but don't be intimidated by the poem, like the words, because I'll explain. When will the bell ring and end this weariness? Weariness का मतलब थका, आप थके. How long have they tugged the leash and strained apart? My tug मतलब खींचना, leash मतलब कुत्ते का बट्टा.
माई पैक ऑफ अनरूली हाउंड्स. हाउंड्स मतलब जंगली कुत्ते. आई कैन नॉट स्टार्ट देम अगेन ऑन अ क्वेरी ऑफ नॉलेज. क्वेरी ऑफ नॉलेज मतलब नॉलेज का भंडार. दे हेट टू हंट. आई कैन कॉल देम एंड अर्ज देम नो मोर. कॉल देम मतलब पकड़ के, यू नो, पकड़ के कंट्रोल करना. No more can I endure to bear the brunt of the books that lie out on the desk, a full piece old or several insults of blotted pages in scroll. Blotted matlab jab ink phail jati hai, jab clear writing nahi rehti, that means blotted. Of slovenly work that they have offered me. I'm sick, tired, more than any crawl upon the wood stacks working there. पहले पूरी पोइम पढ़ते हैं, उसके बाद फिर इसका एनालिसिस करेंगे और समझेंगे कि पोइम पोएट क्या कहना चाह रहा है. पोइम आई शैल आई कीप द लास्ट ईयर फ्यूल एंड कीप इट ऑन माय सोल टिल आई राउज माय विल लाइक अ फायर टू कंज्यूम द ड्रॉस ऑफ इंडिफरेंस. इंडिफरेंस मतलब फर्क ना पड़ना. एंड बर्न द स्क्रॉल ऑफ द इंसल्ट्स एंड पनिशमेंट. I will not base myself to embers for them. Embers matlab angare. Not all for them shall the fires of my life be for. For myself a heap of ashes. Heap of ashes matlab raakh ka dekh, raakh ki dekh. Ashes of weariness till sleep shall have drank the embers here. I will keep some of my strength for myself, but if I should sell it all for them, I should keep them. I will stick and wait for them. So I understand this is this word is a little difficult. That is because it is not like बहुत पहले लिखी गई है ये poem. It's probably the oldest poem of all the four poems that we have read today. So पहले देखते हैं कि पोएम में ऑथर क्या कहना चाह रहे हैं, फिर लाइन बाय लाइन लाइन हम उसका मीनिंग समझते हैं. सो तो बेसिकली ये जो पोएम है फर्स्ट पार्ट में हमारा पढ़ते हैं, देन विल द बेल रिंग एंड पेरेंट्स. सो इस पोएम में बेसिकली क्या हो रहा है, एक टीचर जो है वो अपने स्टूडेंट्स के बारे में बात कर रहा है, वो अपने टीचिंग के एक्सपीरियंस के बारे में बात कर रहा है. तो टी एस लॉरेंस एक स्कूल में पढ़ाते थे और उनका अपना एक्सपीरियंस था है, तो वो क्या सोचते थे अपने स्टूडेंट्स के बारे में, या फिर कैसे एक वो तो वेरी अनइंस्पायरिंग जॉब उन्होंने इसके बारे में लिखा है. सो ये जो पोएम है इसमें जो टीचर है वो बता रहा है कि वो कितना ज़्यादा परेशान है, वो कितना ज़्यादा थक गया है इस बात से कि उसका जो जॉब है वो अनइंस्पायरिंग है, उसके जो स्टूडेंट्स हैं उनको कोई फर्क नहीं पड़ता, उनको लर्निंग की कोई चाह नहीं है, वो बस कुछ भी लिख लेते हैं, कुछ भी पढ़ लेते हैं, बट दे डोंट रियली वॉन्ट टू लर्न एंड दैट बॉदर्स हिम एज अ टीचर. दैट मेक्स हिम वेरी टायर्ड. ही इज वेरी टायर्ड ऑफ टीचिंग स्टूडेंट्स who don't want to learn. Basically, that is what he's saying in the entire poem, that he's very tired of teaching students who don't want to learn, and then he's contemplating, should he waste his time on such students? Should he waste his time teaching in such a dead-end job, like dead-end profession? Should he waste his time on these people who don't want to learn? That's what he's saying. So, jo first paragraph hai, when will the bell ring and end this bearing? तो अक्सर ऐसा होता है कि स्टूडेंट्स लेक्चर खत्म होने का वेट कर रहे होते हैं या फिर घंटी बजने का वेट कर रहे होते हैं. आई एम वेरी श्योर दैट हम सब ने स्कूल में घंटी बजने का वेट किया है, बट यहाँ पे टीचर घंटी बजने का वेट कर रहा है बिकॉज ही इज टायर्ड ऑफ टीचिंग. हाउ लॉन्ग हैव दे टच्ड द लीश एंड ट्रेड अपार्ट माय पैक ऑफ अनरूली हाउंड्स आई कैन नॉट स्टार्ट. तो इसमें ये जो दो लाइनें हैं इसमें इन्होंने स्टूडेंट्स को, अपने स्टूडेंट्स को जंगली कुत्तों से, अनरूली हाउंड, हाउंड मतलब जंगली कुत्ते, अनरूली मतलब मिसबिहेव, जो डिसिप्लिन नहीं है बिल्कुल भी. तो इन्होंने अपने स्टूडेंट्स को जंगली अनडिसिप्लिन कुत्तों से कंपेयर किया है. आई कैन नॉट स्टार्ट देम अगेन ऑन अ क्वेरी ऑफ नॉलेज. वो ये बोल रहे हैं कि उनको नॉलेज देनी ही नहीं है, तो मैं उनको क्या नॉलेज दूँ, मैं उनको कैसे पढ़ाऊँ. आई कैन कॉल देम एंड अर्ज देम नो मोर. वो बोल रहे हैं कि अब मेरे बस की नहीं है, मैं उनको और
और ज्यादा फोर्स नहीं कर सकता या मैं उनको और ज्यादा नहीं पुश कर सकता. बेसिकली ही इज सो टायर्ड, ही सो सिक ऑफ हिज स्टूडेंट दैट ही डज नॉट वांट टू टीच एनी मोर. ही कम्स टू दिस कंक्लूजन कि वो उस जगह नहीं पढ़ा सकते या फिर वो पढ़ाने का दिखावा नहीं कर सकते उस जगह जहाँ पे लर्निंग ही नहीं हो रही है. नो मोर कैन आई एंड्योर, एंड्योर मतलब झेलना, टू बेयर द ब्रंट ऑफ द बुक्स दैट लाई आउट ऑन द डेस्क, अ फुल थ्री स्कोर्स ऑफ सेवरल इंसल्ट्स ऑफ डॉटेड पेजेस एंड स्क्रॉल. सो वो ये बोल रहे हैं दैट जो उसके उनके जो स्टूडेंट हैं उनको खराब हैंड राइटिंग में अपने पेपर सबमिट करते हैं, नोटबुक सबमिट करते हैं एंड ही कैन नॉट बेयर इट एनी मोर. लाइक उनको उनको नहीं अच्छा लग रहा है उनके पेपर चेक करना या उनकी नोटबुक्स चेक करना बिकॉज दे जस्ट डोंट केयर, लाइक स्टूडेंट्स डोंट केयर. It's like an insult. Whatever they submit to him, whatever work they submit to it, it's like an insult to him. And scroll of slovenly work that they have offered me, I'm sick and tired more than any scroll upon the good stats working barely. So basically, वो ये बोल रहे हैं दादा कि वो थक गए हैं and then he desires to free himself from you know this position. Position that he is in. हाँ तो और वो ये भी बोल रहे हैं कि वो जो भी पढ़ाते हैं वो नहीं मैटर करता क्योंकि उनके स्टूडेंट्स को एनी वे इंटरेस्ट नहीं है या फिर वो जिस तरह वो अपने स्टूडेंट्स को क्या स्कोर देते हैं वो भी मैटर नहीं करता बिकॉज स्टूडेंट्स को उसमें भी कोई इंटरेस्ट नहीं है. वो उनको सब कुछ ये पॉइंट करता है देन उनको ये पूरी एक्टिविटी ऑफ टीचिंग काफ़ी फोकस करती है एंड ही वेरी बिटर अबाउट इट एंड ही कंप्लेनिंग अबाउट इट. एंड शैल आई टेक द लास्ट ईयर फ्यूल एंड कीप इट ऑन माय सोल टिल आई अराउज माय विल लाइक अ फायर टू कंज्यूम. तो वो ये बोल रहे हैं, वो ये सवाल कर रहे हैं अपने आप से कि मुझे क्या करना चाहिए. शैल आई टेक द लास्ट ईयर फ्यूल एंड कीप इट ऑन माय सोल, मतलब कि क्या मैं और एफर्ट्स डालूँ टिल आई अराउज माई विल लाइक अ फायर टू कंज्यूम. मैं इतना एफर्ट डालूँ, तब तक एफर्ट डालूँ जब तक कि बिल्कुल मेरे अंदर की सारी शक्ति ना बुझ जाए या फिर मेरे अंदर जितना भी बचा कुचा मेरा डिज़ायर है टीच करने का वो भी बुझ ना जाए. लाइक अ फायर टू कंज्यूम द ड्रॉस ऑफ डिफरेंस एंड बर्न द स्क्रोल ऑफ द इंसल्टिंग पनिशमेंट. वो ये भी सोच रहे हैं कि मैं वो जो उन्होंने लिखा है उनकी नोटबुक्स हैं उनके जो स्कूल्स हैं क्या मैं उनको उसको जला दूँ, क्या उनको पनिश्ड फील होगा, लाइक शुड आई पनिश बाय बर्निंग व्हाट दे हैव रिटन. एंड देन ही मेक्स अ डिक्लेरेशन दैट आई विल नॉट. तो बेसिकली ही इज कंटेम्प्लेटिंग कि क्या उनको और अपनी एनर्जी लगानी चाहिए, क्या उनको यहाँ पे अपना टाइम इन्वेस्ट करना चाहिए. उनको यही लगता है कि इट्स गोइंग टू बी अ वेस्ट ऑफ टाइम एंड एनर्जी students because they are unteachable and he feels very insulted by his students' lack of motivation and desire to achieve. And then he decides that he will not do that, he will not waste his energy anymore. I will not waste myself to embers for them. मैं अपने आप को उतना नहीं कुछ करूँगा कि मेरे अंदर कुछ बचे ही ना, right? Embers मतलब बुझते हुए अंगारे. Not all for them shall the fires of my life be what for myself to keep of ashes of very much filth. So वो ये बोल रहे हैं कि कोई पॉइंट नहीं है और स्ट्रगल करने में जिन ऐसे स्टूडेंट को पढ़ाने में जिनको एजुकेशन लेना ही नहीं है. एंड देन ही विल नॉट वेस्ट हिज टाइम, ही विल नॉट वेस्ट हिज एनर्जी हियर. वो अपनी लाइफ को कंपेयर करते हैं बुझते हुए अंगारों से. बेसिकली ही वांट्स टू से दैट उनकी लाइफ वेस्ट हो रही है स्टूडेंट्स को पढ़ाने में. एंड देन ही सेज दैट ही विल नॉट अलाउ हिमसेल्फ, इतना वो बर्न आउट नहीं करेंगे
लाइक वो और टाइम वेस्ट नहीं करेंगे इससे इससे पहले कि वो एक राख की देवी बन जाए, इससे पहले कि उनकी जो लाइफ के दूसरे अंगारे हैं वो राख बन जाए. ही वॉन्ट्स टू लाइक गेट आउट ऑफ दिस, ही वॉन्ट्स टू क्विट. वो अपनी एनर्जी बचाना चाहते हैं फॉर बेटर एक्टिविटीज जो उनकी लाइफ एनहांस करेंगी. he also says that as a teacher it is his duty to teach, but then he also feels that it's a waste of time. So वो अपने से अब वो प्रण लेते हैं कि वो ये purposeless activity of teaching छोड़ देंगे and he would stop to torture himself. I'll keep some of my strength for myself. वो अपनी strength अपने लिए बचा के रखेंगे. So for if I should sell it all for them, I should hate them. I will sit and wait for the bell. So he just says that he doesn't care anymore. In fact, he never felt that he cared. He must move on. He just at the end, he says that he will just wait for the bell to ring because he has no interest in teaching mostly. तो अगर आप नोटिस करें तो ये जो पोएम है ये स्टार्ट भी एक ही लाइन से होती है, व्हेन विल द बेल रिंग एंड एंड इज वेरी नाइस. वो वेट करेंगे कि बेल बजेगी और जो पोएम एंड होती है आई सेड वेट द बेल, तो ये भी इसी पे एंड होती है कि बेल बजेगी, राइट. सो दैट इज व्हाट द ऑथर इज ट्राइंग टू से. बेसिकली इट्स एन इट्स द ऑथर्स रैंट और ऑथर्स एक्सप्रेशन ऑफ हाउ ही फील्स दैट ही वेस्ट इन हिज लाइफ टीचिंग. So that's what he's trying to say in the poem. So we have covered all the poems. So आज के lecture में हमने क्या क्या पढ़ा, what do we know and what did we learn. हमने पढ़ा कि लैंग्वेज को लिटरेचर के थ्रू सीखना क्यों इम्पोर्टेंट है, लैंग्वेज के आपके क्या एस्पेक्ट्स होते हैं, लैंग्वेज क्या होती है, लिटरेचर क्या होता है, इस कोर्स में आप क्या क्या पढ़ेंगे, हम पोएट्री के थ्रू लैंग्वेज को कैसे समझ सकते हैं, हमने आज पोएट्री क्यों पढ़ा, देन पोएट्री से रिलेटेड कुछ टेक्निकल टर्म्स वो हमने पढ़े, हमने जो चार पोएम्स हमारे कोर्स में हैं उनका एनालिसिस किया, उनको समझा कि ये पोएम्स किस बारे में हैं, ये पोएम्स क्या हैं. आई वुड सजेस्ट कि आप एक बार जाके लाइक एक बार खुद से भी ये पोएम्स पढ़ें, नोट्स बनाएं, एंड दैट इज इट. सो वी हैव कवर्ड दिस मच इन टुडेज लेक्चर. इन द नेक्स्ट लेक्चर वी स्टार्ट अनदर यूनिट, या तो शॉर्ट स्टोरीज, या तो ड्रामा, या तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन. लाइक वी हैव थ्री मोर यूनिट, सो वी ट्राई टू कवर एज मच एज पॉसिबल. Now the floor is open for doubts. So, जो भी आपको doubts है वो पूछें. You have 15 minutes. I kept the 15 minutes last 15 minutes of the lecture for a quick question and answer session. So, yeah. So. जो भी आपको डाउट है वो आप चैट्स में पूछ सकते हैं. आई विल आंसर. सो व्हाट आई विल डू इज दैट यू कैन राइट वट एवर क्वेश्चन और वट एवर डाउट्स यू हैव इन द चैट. जो भी डाउट है आपको वो आप चैट में लिख लें एंड आई विल रीड द क्वेश्चन एंड आई विल आंसर इट. Write it in the chat box so that I can see it. So far I have not got any questions. अगर कुछ भी नहीं समझ में आया हो तो पूछे, या कुछ किसी चीज़ का एक्सप्लेनेशन आप दोबारा चाहते हैं, या फिर आपको नहीं समझ में आया कि हम क्या कर रहे हैं, हम क्या पढ़ रहे हैं, या फिर अपना फीडबैक दें. आई वुड बी वेरी हैप्पी इफ यू गिव मी फीडबैक कि आपको आज का लेक्चर कैसा लगा, सो दैट आई कैन इम्प्रूव. अगर कोई चीज़ आपको नहीं पसंद आई या कोई चीज़ आपको पसंद आई, इसके लिए फीडबैक.
हेलो। आपको क्वेश्चन दिख रहे हैं स्क्रीन के लिए? मुझे नहीं दिख रहे हाँ हैं तो जी मैं सीधे। हाँ जी, आपकी वो है क्यू एंड ए सेक्शन में है। अच्छा Dipanshu Jain is asking, please tell the syllabus and chapter chapter syllabus. Dipanshu already told that you remember in the beginning of the lecture when we started, मैंने आपके साथ एक PDF का screen screen में PDF share किया था, वो हमारा syllabus है. And I told you the units. I told you the data that has been covered. Swami is asking, ma'am, please discuss the blueprint for the paper. Swami, we are going to like discuss the paper kaisa aayega. I'm going to maybe in the next lecture I'm going to discuss the paper mein kis type ke question puche jaate hain as far as poetry is concerned. So see, poetry mein kya kya question aa sakte hain. Poetry mein ek aapka unseen poetry aa sakta hai jiske basis pe reading comprehension aa sakta hai. जैसे स्कूल में होता था, एक पोएम दे देते थे और फिर उसको बोलते थे कि इसको एनालाइज करें और फिर क्वेश्चन पूछते थे. तो जैसे अगर एक पोएम दे दी और उसमें सिमिली है तो आपसे पूछा जा सकता है कि इसमें सिमिली का कैसे यूज हुआ है, राइट? तो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन आ सकता है. देन रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट आ सकता है. रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट क्या होता है? जैसे आपको, जैसे आपकी कोर्स में चार पोएम्स हैं, चारों में से किसी भी एक पोएम का कोई एक रैंडम पैराग्राफ दे देंगे, रैंडम पैराग्राफ दे देंगे और फिर आपसे पूछेंगे कि ये कौन से ऑथर ने लिखी है, ये कौन से पोएम में से है पैराग्राफ, इस पैराग्राफ में ऑथर क्या कहना चाह रहा है, आपको आपका ओपिनियन पूछेंगे कि आपको क्या लगता है कि जो ऑथर कह रहा है वो सही है या गलत है. या फिर आपसे थीम्स पूछ सकते हैं कि ये जो पैराग्राफ है इसमें ऑथर ने क्या क्या थीम्स कवर की हैं. थीम्स हमने डिस्कस की, माया एंजेलो की उसने पोएम में स्लेवरी की थीम थी, फ्रीडम की थीम थी. मिजम एथिकल की पोएम में इंडियन इंग्लिश पे उन्होंने व्यंग कसा था, सटायर की थीम थी. इंडियन अर्बन क्लास के बिहेवियर पे सटायर था. देन डी एच लॉरेंस के में द पोएट वाज बिटर अबाउट टीचिंग स्टूडेंट्स हु डोंट वांट टू लर्न. सो द एंटायर यू नो एंटायर पॉइंट ऑफ एजुकेशन and the teaching and learning process. Then the other poem we had, Gabriel Ocaria ki, iski theme thi that ek father apne son se baat kar rahe hain, he's being nostalgic about the days bygone or the past days. So ye sari themes hain, you know. So isme question aise aa sakte hain ki ek unseen poem ka comprehension aa sakta hai, wo completely aapko khud solve karna padega. जो हमने टेक्निकल टर्म्स पढ़े उनको ध्यान में रखिए, उन पे क्वेश्चन आ सकते हैं. पोएम का वो एक पैराग्राफ दे देंगे, उनमें से पूछेंगे कि इसमें से मेटाफर पिक पिक कीजिए या इसमें से होमोफोन पिक कीजिए या इसमें से सिलेबस पिक कीजिए, राइट? देन जो हमने पोएम्स पढ़ी हैं, जो हमारे कोर्स में पोएम्स हैं, उन पे बेस क्वेश्चन आ सकते हैं. रेफरेंस टू कॉन्टेक्स्ट, थीम के ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं. हाउ क्वेश्चंस कैन बी आस्क्ड. Ask more questions. There are a lot of questions. I'll try to answer as quickly as possible. किस तरह के questions आएंगे वो मैंने आपको बता दिया. Ma'am, from which book you have to study? You don't have to study from any book. ये जो पेपर है इसमें इसका सिलेबस प्लीज सीयू की वेबसाइट से डाउनलोड कर ले. ये जो पेपर है इसका सिलेबस प्लीज डाउनलोड कर ले. सिलेबस आपको डीयू की वेबसाइट पे मिल जाएगा, आपको एसओएल की वेबसाइट पे भी मिल जाना चाहिए. तो वेबसाइट पे जाके सिलेबस चेक कर ले और सिलेबस में ही आपकी सजेस्टेड रीडिंग्स है उसी में सब कुछ है. यू डू नॉट हैव टू बाय एनी बुक फॉर दिस कोर्स. और आपको इंटरनेट पे काफ़ी सारा मटेरियल मिल जाएगा. हाँ, अगर कोई और डाउट है तो आप पूछ सकते हैं.
क्वेश्चन पेपर से रिलेटेड चीज़ें आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगी। One of the students is saying that I don't know your name. They're saying that they want me to use more English and less Hindi. I don't know how you guys feel about it. So I use Hindi because I am aware that a lot of you are not comfortable with only English. So that was my plan. But if you want me to use more Hindi, more English, I'll use more English. That's not the problem. Thank you for the feedback. then poem ke naam Pavan Pavan has asked, can you repeat the poem's name? Aapko syllabus mein mil jayenge. Grammar portion is grammar portion poetry section mein utna hi hai jitna maine aaj padhaya. Meghna is asking, ma'am, is poem mein hum word ko person se compare kar sakte hain? Yes, yes, see. बर्ड इज अल्टीमेटली अ मेटाफर ना. बर्ड तो एक इमेजरी के लिए है. अल्टीमेटली ऑपरेशन तो इंसानों पे होता है, फ्रीडम तो इंसानों को मिलता है. तो अल्टीमेटली यू हैव टू लाइक यू हैव टू कंपेयर. आई वुड एडवाइज कि ये जो हिंदी पोएम थी माया एंजेलो की, उसका थोड़ा सा बैकग्राउंड पढ़े. अमेरिकन अफ्रीकन हिस्ट्री का थोड़ा सा बैकग्राउंड पढ़े, स्लेवरी का बैकग्राउंड पढ़े और माया एंजेलो का थोड़ा सा बैकग्राउंड पढ़े, आपको समझ आ जाएगा. इट्स नॉट इट विल नॉट टेक अ लॉट ऑफ टाइम. ऑनलाइन पेपर हो गए ओपन, आई डोंट नो. यू कैन कॉन्टैक्ट एस वेल फॉर दैट. अगर आपको चैप्टर्स के नाम में कंफ्यूजन है तो आप सिलेबस एक बार देख लें. नो, आई वुड नॉट बी कंफर्टेबल शेयरिंग माई नंबर, आई एम वेरी सॉरी. कोई बुक नहीं लेनी है. इंग्लिश के सारे चैप्टर्स के नाम बता दीजिए. सिलेबस देखते हैं, सिलेबस में सब बहुत क्लियरली लिखा है. सिलेबस ठीक है, मैं स्क्रॉल करके आपको दिखा दे रही हूँ कि सिलेबस कैसा दिखता है, जिससे कि आप उसको ऑनलाइन लोकेट कर सकते. आपका पहला है यूनिट 1 अंडरस्टैंडिंग एवरीडे टेक्स्ट. इसमें ये आप लिंक देखते हैं उसमें ब्लू में, ये सारे लिंक में ही आपका, मतलब आप लिंक को कॉपी पेस्ट करके अपने सर्च बार में टाइप करेंगे तो आर्टिकल्स आ जाएंगे. और आपको ये करना है बिकॉज हम कल ऐसे ही करेंगे. देन पोएट्री की जितनी भी पोएम्स हैं वो आपको सब इंटरनेट पे मिल जाएंगी. मैंने भी इंटरनेट से ही निकाली है. ये सारे नाम हैं, ये आपको सिलेबस में मिल जाएंगे. व्हाट एल्स, मैंने जो पोएट्री कराई है वो एग्जाम में आएगी? यस आएगी. I would just like one last feedback. We have 1 last minute. I would like one last feedback. How much English and how much Hindi do you want me to use in these lectures? Because if you are comfortable with English, I would use more English. So just quickly give me a feedback, so that I know for the rest of the lectures. I hope that everybody is comfortable.
okay. Alright then, our time is over now. I hope you had a good time. I hope you understood everything that I taught. I hope you enjoyed. I don't want to feel like D.S. Lawrence like he did in his last poem. So I really hope that you enjoyed learning and attending this lecture. If you have any doubts, तो एक बार वेबसाइट पे चेक करने जो वेबसाइट साइट से रिजॉल्व हो सकते हैं वो वेबसाइट पे करने ताकि आई आंसर रेस्ट ऑफ योर डाउट्स इन द नेक्स्ट लेक्चर राइट इन द नेक्स्ट लेक्चर वी विल ईदर डू शॉर्ट स्टोरीज और वी विल डू रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वी प्रोबेबली डू रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन तो सिलेबस में जो लिंक है ब्लू में वो उसका आपका होमवर्क है आज दिस इज इट फॉर द लेक्चर थैंक यू सो मच फॉर अटेंडिंग the lecture. You've been lovely.